الحمد لله المبدئ المعيد الغني الحميد ذي العفو الواسع والعقاب الشديد من هداه فهو سعيد السبيل ومن ضله فهو البعيد الطريق يعلم ما سهر وما بطن وما خفي وما علم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء خاتم النبيين سيد المرسلين أنيس الغريبين راحة العاشقين مراد المشتاقين سيد العرب والعجم سيد الأولين والآخرين سيدنا وحبيبنا نبينا وكريمنا ومولانا محمد عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل اكثرهم لا يعلمون وعن سيدنا الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا فراسة المؤمن فإنه ينظر بنور الله أو كما قال عليه الصلاة والسلام وقال شيخنا وأستاذنا وإمامنا الشيخ المشايخ الباز الله الأشهب سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس سره النوراني في مكتوبات لا تطمع ان تدخل في زمرة الروحانيين حتى لا تعادي ولا تباعد عن جملتك او كما قال ببركة ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما پڑھیے الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله تقریر سننے آئے ہیں محبت سے اپنا ذوق بتائیں اور حضور کو سلام پیش کرنے کی نیت سے پڑھیں الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا جد الحسن والحسين الصلاة والسلام عليك يا رحمة العالمين فمبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم فانسب إلى ذاته ما شئت من شرف فانسب إلى قدره ما شئت من عظم أنت لما ولدت أشرقت الأرض ضاءت بنورك الأفق ونحن في ذلك الضياء والنور سبل الرشاد نحترق وأشهد أن لا إله إلا رب غيره وإنك مامون على كل غائب وكل شفيع يوما لا ذو شفاعة سواك بمغنم صواد بن قارب وأبيض يستسقى الغمام بوجهه ثمار اليتامى عصمة للأرامل مولاي صل وسلم دائما سرمدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللہ کی حمد و ثنا نبی کریم صاحب تکریم باعث تخلیق ارض و سما صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں انتہائی عقیدت اور احترام کے ساتھ اجلال و ادب کے ساتھ درود و سلام پیش کرنے کے بعد تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے۔ حضور زیب سجادہ، حضور قبلہ، السید محمد اشرف جیلانی قبلہ دامہ برکاتہ العالیہ اور دیگر علماء کرام اور اشرف المشائخ رضی اللہ تعالی عنہ ورضاہم عنہ کے تمام فرزندگان اور تمام مریدین محبین جن کے خانہ نعمت سے یہ فقیر گناہگار حقیر بھی خوش اچی رہا ہے اور تمام جو ان کی زیارت سے متمتع ہو چکے رہے
اور آج ہم اپنی قبور مقدسہ کے اندر دونوں شخصیات دونوں شیوخ ہیں الحمدللہ، ان کی فیوزو برکات اور ان کی خاص عنایات سے الحمدللہ ہم استفادہ بھی کر رہے ہیں، ہمارا یقین ہے اور یہ محفل ہمارے اس اعتبار سے بھی باعث مسرت و برکت ہے کہ حضور محبوب یزدانی، حضور شیخنا استاذنا امامنا الشیخ اشرف سمنانی جہانگیر رضی اللہ تعالی عنہ و ارضاہ عنہ کی کہ مناقب اور خصائل و فصائل کو سننے کے لیے اور حضور قبلہ مخدوم سمنہ کے عرس پاک اس مقدس تقریب کے اندر اللہ رب العالمین نے ہمیں توفیق دی کہ حاضر ہوئے ہیں، یہ ہم پر اللہ رب العالمین کا بڑا شرف و کرم ہے کہ ہماری قسمتوں میں اللہ رب العالمین نے ہدایت کو مقدر کیا ہے، اس لیے ہمارے دلوں کے اندر ان کی محبتوں کو ودیت کر دیا ہے کہ جو اللہ کے خاص نمائندے ہیں اور اللہ کے خاص محبوب ہیں، اور ان کے ساتھ والہانہ انداز میں اپنی اظہار عقیدت کرنا اور اپنا اظہار کرنا یہ ہمارے عقیدے کی برملا ایک حقانیت کا ثبوت ہے کہ ہم کوئی کٹی پتنگ نہیں ہے، ہماری ڈور الحمدللہ مرشدوں سے جڑی ہوئی ہے، ہم فخر سے اپنے استاذ کا بھی نام بتا سکتے ہیں اور الحمدللہ تہنی سے نعمت سے اپنے شیوخ کا بھی نام بتا سکتے ہیں، اور شیوخ اور اس اعتبار سے کہ سینے کے ساتھ اپنا شجرہ لگائے پھرتے ہیں کہ اپنے شیخ مکرم سے لے کر مولا کائنات تک اور مولا کائنات سے خلیفہ بلا فصل سیدنا صدیق اکبر تک سب رہنما کو ہم جانتے بھی ہیں، منزل کو بھی ہم جانتے ہیں، پتہ بھی ہم جانتے ہیں، رہنما کو بھی ہم جانتے ہیں، تو یہ اہل سنت کی الحمدللہ یہ اختصاص ہے اور یہ الحمدللہ اہل سنت کی حقانیت ہے۔ بڑے بڑے مولوی بچ جاتے ہیں اپنے استاذ کا نام لیتے ہوئے، اگر صرف ان سے پوچھا جائے کہ حضرت کس کے ماننے والے تو بتاتے نہیں، ان سے اگر یہ پوچھا جائے کہ جناب کس جماعت سے تعلق ہے تو بتاتے، بولو نہیں، اعتماد سے بیٹھنا، اولیاء کے قدموں میں بیٹھے ہو، یہاں پر خالص آتے منافق نہیں آتے، ٹھیک ہے؟ تو لہٰذا بات میں وہ کروں گا، یہ ہمارا کیمپ ہے جہاں پر نظریاتی تربیت دی جاتی ہے، تو لہٰذا اس حوالے سے میں کھل کر آپ سے گفتگو کرنا چاہوں گا، تو اس بات کو آپ ذہن رکھیں، ہمارا تو 24 گھنٹے کا ہی معاملہ ان سے ہوتا ہے، تو میں کیا لے کے کہ ہمارے استاذ بھی یہاں پر بیٹھے، میں عرض کروں کہ ہمت نہیں ہوتی کسی کو اپنے استاذ کا نام بتانے میں، اور ہمت نہیں ہوتی کسی کو اپنے شیخ استاد اپنی تنظیم کا نام بتاتے ہوئے، تو آپ دیکھیے کس قدر حرمان نصیب ہے اور کس قدر پھٹکار ہے کہ دنیا میں جن کا نام لینے سے ڈر رہے ہیں تو کیا آخرت میں وہ کام آئیں گے؟ جب دنیا میں اعتماد نہیں ہے تو آخرت میں کہاں اعتماد رہے گا؟ اور سنی وہ ہے جو الحمدللہ دنیا میں اعتماد ہے ان کا عرس مناتا ہے تو آخرت کی منزل میں انہی کو مقتدا یقین کرتا ہے، کیونکہ قرآن نے تو واضح طور پر کہا ہے نا جی کہ یوم ندعو کل اناس بامامہم، ہر شخص کو ہم اس کے مقتدا کے نام سے اٹھائیں گے، ہر شخص کو ہم اس کے مقتدا کے نام سے اٹھائیں گے، اٹھائیں گے، اب مقتدا کے نام سے اٹھائیں گے، مقتدا کے لیے ضروری ہے کہ اس کے اندر صلاحیت ہو اور پھر مرید کو اس پر اعتماد بھی ہو، مقتدی کو اپنے مقتدا پر اعتماد بھی ہو، متبع کو اپنے مقتدا پر اعتماد بھی ہو، یہ اہل سنت کا اختصاص ہے کہ حالات چاہے کس قدر بھی پیچ و خم کا شکار ہو جائے انہوں نے اپنے مشائخ کا ذکر نہیں چھوڑا اور ان کی نسبتوں کو نہیں چھوڑا، تو یہ الحمدللہ اہل سنت و جماعت کا یہ اعتماد ہے، کیا ہے بولیے؟ اعتماد ہے۔ اب یہاں پر میں چند باتیں آپ کی خدمت میں ذکر کرنا چاہتا ہوں، ذرا توجہ کے ساتھ سماعت فرمائیے۔ اللہ رب العالمین جل مجدہ نے سورہ نحل کی میں نے آیت نمبر 75 آپ کے سامنے پڑھی ہے اور یہ بنیادی آیت ہے مشائخ کو سمجھنے کے لیے اور نظریات کو جاننے کے لیے، ذرا توجہ رکھیے اس پر۔ اللہ رب العالمین جل مجدہ نے اس بات کو خود ذکر فرمایا کہ خدا نے ہر ایک کو برابر نہیں بنایا ہے، خدا نے ہر ایک کو بولو برابر نہیں بنایا، جو یہ کہے سب صحیح سمجھ جا وہ خود دو نمبر ہے، جو یہ کہے کہ ایک صحیح جان لو کہ وہی مومن ہے، اس لیے کہ کلمہ بھی شروع ہوتا ہے تو سب کی نفی سے ہوتا ہے اور اس کا ثبوت جب آتا ہے تو ایک اس بات سے آتا ہے، یہ بات اپنے ذہن میں رکھیں، لا الہ الا اللہ کہہ کر جب آپ کلمے میں شروع کرتے ہیں تو سب کی نفی کرتے ہیں اور الا اللہ کہہ کر ایک اقرار کرتے ہیں، تو لہذا کلمہ اس بات کو بتاتا ہے کہ سب ٹھیک نہیں ہوتے، ایک ٹھیک ہوتا ہے، سب ٹھیک بولیے نہیں ہوتے ہیں، ایک ٹھیک ہوتا ہے، اور قرآن کریم فرقان حمید نے اس بات کو ذکر فرما دیا ہے
कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हर एक को हाथ में नहीं रखा, किसी को ठग भिखारी बनाया, किसी को मखदूमे सम्रानी बनाया, ठीक है, किसी को खैरात में से कुछ हिस्सा नहीं दिया, किसी को कौनैन की दौलत अता फरमाई, किसी की याद को लानत करार दिया, किसी की याद को अपना जिक्र करार दिया। ये फर्क जरूरी है, ये फर्क बोलिए, किसी के कुर्ब को बाइस अजाब बताया और किसी के कुर्ब को मानना अपनी मिजाज की दलील बताया, किसी के ख्याल से नमाज को फासिद करार फरमाया और किसी के ख्याल से नमाज को मेराज की तरफ लाया, तो मतलब बताने का क्या है? मतलब यह है कि खुदा ने शख्सियात को एक जैसे नहीं रखा, जो उसके थे उनकी इज्जतों को बयान किया है, जो उसके नहीं थे उनकी लानतों को जिक्र किया है। तो लिहाजा ये जो कॉन्सेप्ट और नजरिया दिया जाता है कि जनाब तुम भी वही काम कर रहे हो जो कुफार मुशरिकीन करते थे, हमने कहा जी हमने ऐसा क्या काम कर लिया? कहने लगे वो भी तो अपने बुतों की को वसीला और जरिया मानते थे, वसीला और जरिया मानते थे, और तुम भी औलिया का वसीला और जरिया मानते हो। मैंने कहा वाबियों जरा अकल से काम लो, अकल से काम लो। एक आदमी गाड़ी चला नहीं सकता और एक ड्राइवर है, अगर लाइसेंस उसने जाली बना लिया या चंद लोगों ने उससे जाली बनाकर दे दिया तो क्या दोनों का मकाम एक हो सकता है? इसको दूसरे अंदाज में आप सुने, ये अगर कुफार ने बुतों को कि मा नअबुदुहु इल्ला लियुकर्रिबूना इलैल्लाहि ज़ुल्फ़ा, ये आयत अल्हम्दुलिल्लाह सब पढ़ते हैं, और ये आयत ऐसी नहीं कि आप हमें पढ़ के आज सुनाए जो आज उतर रही है, ये आयत 1400 साल पहले उतर चुकी है और 1400 साल से इसका माना मुतय्यन कर लिया गया है। तवज्जो है, आप हमारे घर से कुरान में आई, हम आपको बता रहे हैं, ना ना कोई नई आयत उतरी है, आयत तो उतर चुकी है, कुरान तो मुकम्मल हो चुका है। लिहाजा ये डींगे मारना कि हम तर्जुमा कुरान में बड़े माहिर हैं, हम तफसीरों में बड़े माहिर हैं, तो मुझे ये बताइए कि जो तर्जुमा आप कर रहे हैं कि ये तर्जुमा आप ही ने समझा या 1400 साल से लोगों ने समझा दिया? और अगर 1400 साल से इसका माना मुतय्यन हो गया है तो तफर्रुका ना फैलाओ, वही बताओ जो सवाल आलम का नजरिया था, वही बताओ जो सवाल आलम का नजरिया था, जो उम्मत का नजरिया था। लिहाजा अहले सुन्नत को सबसे पहले यह ताना देना कि जनाब हम आपसे पूरी इस वजह से होते हैं कि तुमने औलिया के साथ वो मामला किया जो कुफार ने बुतों के साथ किया था, उन्होंने कुफार ने अपने बुतों को अल्लाह की बारगाह में सिफारशी बनाया, तुमने औलिया को अल्लाह की बारगाह में सिफारशी बनाया। मैंने कहा थोड़ी अकल से काम लो, कुफार ने जिसको सिफारशी बनाया वो दो नंबर थे, वो अल्लाह वालों की शान को देखकर वो अपने दो नंबर जाली को सुसरे पर ला रहे थे, लेकिन जिन अल्लाह वालों के लिए अहले सुन्नत ने नजरिया रखा उनको सुन्नियों ने नारे लगाकर ये मनसब नहीं दिलाए, अल्लाह ने उन्हें फजल से उन्हें अल्लाह ने ये मनसब उन्हें अपने फजल से अता फरमाया है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ल मजदहू ने ये शाने उन्हें अपने कर्म से अता फरमाई है। कुफार मुशरिकीन ने जिन्हें अल्लाह की बारगाह में सिफारशी बनाया, तो सिफारशी बनाना ये अलग मसला है, सिफारशी बनाना ये मुसल्लम मसला है कि सिफारशी बनाया जाएगा, ये मुसल्लम मसला है, ये गैर मुतनाज़ा मसला है, ये मजमा आले मसला है कि सिफारशी बनाना हक है, वसीदा हक है, लेकिन ये देखा जाएगा कि जिसको बनाया जा रहा है वो उस मनसब का अहल है या नहीं। जिनको अहले सुन्नत बनाते हैं उनको सिफारशी भी खुदा ने बनाया, मनसब भी खुदा ने दिया, कुफार जिन्हें बनाते थे ना उनकी इज्जत को जिक्र किया गया ना ये मनसब उन्हें दिया गया। तो जमीन और आसमान का फर्क है, मैं आपके लोगों के मुताबिक बात करता हूं कि जमीन और आसमान का फर्क है, सिर्फ सिफारशी को देकर एक बना लेना कि वो भी सिफारशी ये भी सिफारशी, उसको बात सुन लिया। हम इनसे पूछते हैं जब सनद हदीस पर तो एक शख्सियत का नाम बड़े जोर शोर से लेते हैं लेकिन दबकर अपने हलकों में, इमाम अहले सुन्नत शाब्दुल अजीज मौदी सिदैली रहमतुल्लाह, शाब्दुल अजीज मौदी सिदैली रहमतुल्लाह, मेरे उस्ताद साहब भी यहां पर मौजूद है, हमारी भी सनद अल्हम्दुलिल्लाह शाब्दुल अजीज साहब से मिलती है। हम सनद हदीस में इमाम अहमद रजा से होते हुए शाह आल रसूल महरेलवी की बारगाह में पहुंचते हैं और हजरत सैयद शाह आल रसूल महरेलवी की बारगाह से शाह अब्दुल अजीज साहब तक पहुंचते हैं, ठीक है। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह फाजिल बरेलवी की पैदाइश से कई साल पहले इरशाद फरमा चुके हैं और दहली की वजीन बरगुजीदा शख्सियत है कि जिनकी सोहबत में बैठने वाले और जिनके सामने जानो तलमुस खम करने वाले इमाम हुर्रियत शाह फजल हक खैराबादी जैसी शख्सियत है। और बर्रे सगीर के अंदर इल्म हदीस जो फैला वो असल में मुशेख मुहक्किक ने इतला
اپنے نظریات کو بولیے آپ یہ کہیں گے کہ تقریر میں آپ نے قرآن کا ترجمہ کرنے کی بجائے پہلے شاہ صاحب کا نام کیوں لیا؟ تو میں ایک بات بتانا چاہتا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن میں بھی پڑھوں گا آپ بھی پڑھیں گے، قرآن میں بھی پڑھوں گا آپ بھی پڑھیں گے، آپ ترجمہ کریں تو میں نہ مانوں، میں ترجمہ کروں تو آپ نہ مانو، لیکن آپ بھی انہیں رحمت اللہ علیہ کہیں گے میں بھی رحمت اللہ علیہ کروں گا، تو دو نمبر آدمی تو رحمت اللہ علیہ کہلانے کا مستحق نہیں ہو سکتا، دو نمبر آدمی تو جنتی نہیں ہو سکتا، جب حضرت شاہ صاحب کو ہر حلقہ ذکر و فکر علیہ رحمہ اور جنتی قرار دیتا ہے تو بندہ جنتی صحیح عقیدے سے بنتا ہے، تو جو عقیدہ ان کا ہوگا تو یہ تو حل ہو گیا نا مسئلہ، قرآن کے ترجمے میں حل ہو گئے، تفسیریں بھی حل ہو گئی، تو جو عقیدہ رکھ کر وہ جنتی ہو گئے، وہ عقیدہ بیان کر کے میں جنت سے باہر کیسے ہو سکتا ہوں؟ سمجھ رہے؟ اب آؤ جی قرآن کا ترجمہ کرو، میں نے کہا چپ رہو، اس قرآن کا ترجمہ تو مسئلے حل ہو چکے ہیں، یہ مسئلے تمہیں کتابیں نہیں پڑھی، شاید کس استاد کے پاس بیٹھو، فاضل سیالکوٹی رحمت اللہ علیہ، عبدالحکیم سیالکوٹی رحمت اللہ علیہ، حاشیہ غزالی میں اس مسئلے کو سورہ فاتحہ کے ضمن میں لکھتے ہیں کہ قرآن کو سمجھنے والی تین جماعت ہیں، قرآن کو سمجھنے والی تین جماعت ہیں، فرما اصل میں قرآن کو جو سمجھتا ہے وہ نبی کی ذات ہے، کون ہے بولیے؟ توجہ سے سنیے، میں آپ کو بہت بنیادی قیمتی بات بتا رہا ہوں، فاضل سیالکوٹی رحمت اللہ علیہ یہ 10ویں صدی ہجری کے، ان کو بھی مجدد کہا گیا، حاشیہ بیضاوی ان کا اہل علم کے درمیان سند رکھتا ہے، اور بڑے اعتبار سے یہ بات کی جاتی ہے، ڈاکٹر اقبال کے خود زمانے کے اندر یہ موجود ہیں، وہ کہتے ہیں جب میں مصر پہنچا تو مصر میں جب میں نے اپنا نام لکھ کر دیا تو مصر کے تمام جامع استاد مجھے ملنے کے لیے آئے، اور بزرگ استاد بھی آئے، اور جو نہیں آ سکتے تھے نہیں تھے، انہوں نے مجھے دعوت پیش کی اور کہا حضور آپ ہمارے گھر آئے، کہتے جب میں سارے علماء کے پاس پہنچا تو میں نے کہا کہ میری ایسی کیا بات آپ تک پہنچ گئی تھی کہ آپ سارے علماء اس قدر استقبال کر رہے ہیں، میرا احترام کر رہے ہیں، انہوں نے کہا اقبال نامی تو کسی شخص کو ہم نہیں جانتے لیکن سیالکوٹ کو ہم جانتے ہیں، اقبال نامی سمجھ میں نہیں آتا، اقبال نامی کسی آدمی کو تو ہم نہیں جانتے لیکن سیالکوٹ کو جانتے ہیں، تو علامہ اقبال کہتے ہیں آپ نے سیالکوٹ کو جانا کیسے؟ کہوں سے تو ہم نے قرآن سیکھا، ان سے تو ہم نے دین سیکھا ہے، کہ وہ کہاں سے سیکھا؟ تو انہوں نے فاضل سیالکوٹی عبدالحکیم سیالکوٹی رحمت اللہ علیہ کا حاشیہ غزالی آگے دیا کہ ہماری سند کے اندر اسناد کے اندر یہ اعلیٰ استادوں میں سے آتے ہیں، ان کے نام کی برکت ہی ہم عادت کرنے آ گئے کہ تم ہمارے استاد کے شہر سے، تو یہ جہانگیر کے دور کے ہیں، اور حضرت میاں میر شریف کے خاص دوستوں میں سے، حضرت میاں میر شریف جو لاہور میں آرام فرما رہے ہیں ان کے خاص رفیق دوستوں میں سے، اور اہل سنت، اب آپ دیکھیں شخصیات ہی کے ذریعے دین آگے بڑھتا ہے، حضور کی شخصیت صدیق اکبر سے پہچانی گئی، صدیق اکبر حضور کی شخصیت فاروق اعظم سے پہچانی گئی، ان صحابہ سے پہچانی گئی، دین حضور کا حضور سے، اور حضور کا دین صحابہ سے، صحابہ کا دین اولیاء سے پہچانا گیا، تو یہ شخصیات شخصیت نہیں ہوتی ہیں، صدیق اعظم کا ترجمان ہوتی ہے، اس لیے ہم نماز میں کہتے ہیں کہ قرآن کے پیچھے چل، علماء نے فرمایا سب سے بہترین تفسیر یہ ہے کہ جو قرآن کے ماننے والے اولیاء ہیں ان کے پیچھے چلنے میں دعا، حالانکہ سنیے میری بات، حالانکہ عماد الدین ابن کثیر میں اور دیگر علماء نے اس کی کئی تفسیریں بیان کی ہے کہ صراط الذین انعمت علیہم کا معنی قرآن بھی ہے سنت بھی ہے، لیکن علماء نے جس تفسیر کو زیادہ رائج رکھا اور تفسیر علماء تصحیح فرمائے، قرآن کی ہر تفسیر اپنے وجوہ کے اعتبار سے حجت ہوتی ہے، لیکن جس کو ارجح اور جس کو اعلیٰ قرار دیا وہ یہ تھا کہ صراط الذین انعمت علیہم میں کتاب اللہ نہیں کہا جائے گا بلکہ رجال اللہ کی لگائی جائے گی، کتاب تو سب پڑھیں گے اس کو ثابت کرنے والے رجال ہوں گے، اس کو ثابت کرنے والے رجال ہوں گے، لہذا سیدھا راستہ انہی کا ہوگا جس پر نیک لوگ چلیں گے، آج تو قرآن سب پڑھ رہے ہیں، قرآن تو سب پڑھ رہے ہیں، اس لیے علماء نے صراط مستقیم کی تفسیر میں جس قول کو سب سے راجع رکھا تھا وہ افراد کا رکھا ہے، وہ صاحب کا نہیں رکھا، جبکہ صاحب بھی اس کی تفسیر بنتا ہے، قرآن بھی بولیے اس کی تفسیر بنتا ہے، صراط مستقیم سے مراد قرآن ہی ہے، لیکن قرآن صراط مستقیم کب ہمارے لیے بنے گا؟ جب اس کے سمجھانے والے بھی ایسے ہوں، تو کتاب اللہ ہدایت جہاں تقسیم ہوئی ہے
हिदायत को खुदा ने सिर्फ किताब की सूरत में नहीं रखा, रिजाल की सूरत में भी रखा है। किताब सिर्फ लिखी भी नहीं, समझाने वाले भी है। और मुझे कहने दीजिए, एक किताब तो वो है जो ताकों में रखी गई है, एक किताब वो है जो गलियों में चल रही है। समझ रहे हैं हजरत औलिया, हजरत सहाबा, हजरत अहले बैत, ये कुरान है। ये क्या है बोलिए? इकबाल ने इसी तरह इशारा किया था ना कि ये राज किसी को नहीं मालूम के मोमिन कारी नजर आता है, हकीकत में है कुरान। समझे आप? ये राज किसी को नहीं मालूम के मोमिन, तवज्जो रखना, कारी नजर आता है कि हकीकत में है कुरान। काजी औलिया, एक इंसान कुरान कैसे हो सकता है? मैंने कहा जो हक और बातिल में फर्क करवा दे वही फरमान और कुरान लगता है। एक वो कुरान है जो इबारत में साबित है, और ये वो कुरान है जो उसके समूह से बढ़कर कलाम की तरफ आ रहा है। इसलिए फरमाया कि कुरान सिराते मुस्तकीम है, लेकिन कुरान की फसलें मुमय्यज और इस तफसीर का इतिहास जब बनेगा, फरमाया चलो उनके रास्ते पर जिन्होंने कुरान को सही समझा। जो कुरान की मुजस्समाए तफसीर बने थे, कुरान की मुजस्समाए तफसीर बने थे, इसलिए कुरान ने कुनु मा सादिकीन भी कहा, तो वहां भी अफराद ही की मुराद लिया। ठीक है, यौम नदउ कुल्ल अनासिन बिल इमाम कहा, तो वहां से भी बोलिए अफराद ही मुराद लिया। यानी वो अफराद का जो कमाल है वो कुरान ही का कमाल है, लेकिन कुरान का कमाल जो जाहिर हो रहा है वो रियाजा के जरिए हो रहा है। किसके जरिए हो रहा है? अब देखिए, सब कहते हैं कि जी कुरान को मानो। मैंने कहा जी कुरान को तो कहते हैं सब मानो, लेकिन यजीद की जुबान से मानो या हुसैन की जुबान से, ये फर्क करो जरा। मुझे 10 मुहर्रम में हमारे पास एक बंदा आया, उसने 9 दिन हमारी तकरीर सुनी थी। कहने लगा आपने 10वें दिन आप नमाज पर नहीं बोलेंगे शाह साहब? मैंने कहा तू तो अब जाएगा नहीं, बैठना, मैं नमाज ही पर बोलूंगा, नमाज ही पर बोलूंगा। मैंने कहा ये दो नंबर बात क्या कर रहा है? नमाज फिर अगर नमाज को समझना है तो फिर दोनों खेमों में नमाजें हो रही थी। इब्ने ज़ियाद भी नमाज ही पढ़ रहा था, कोई बुत नहीं ले आया था। इब्ने साद भी बोलिए नमाज ही पढ़ रहा था। यजीदियों के खेमों से भी अजान ही की आवाज आ रही थी और नमाज होगी आवाज आ रही थी, लेकिन बताओ रुकू दोनों का एक जैसा था, सजदा दोनों का एक जैसा था, हियत दोनों की एक जैसी थी, लेकिन कोई कह सकता है इब्ने ज़ियाद की नमाज मकबूल हुई? नहीं, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो। मैंने कहा बोलो ना, आओ सामने आओ, तो मिलियो सामने आओ और मुझे बताओ इब्ने ज़ियाद की नमाज मकबूल हुई। आप बताओ, आप तो माशाल्लाह सब अहले ईमान है, इब्ने ज़ियाद की नमाज मकबूल हुई है? कोई कह सकता है? और जो कहे तुम उसको छोड़ोगे? फिर बोलो, इब्ने ज़ियाद की नमाज मकबूल हो सकती है? नहीं समझ रहे मेरी बात? यजीद ने भी नमाजें पढ़ी है, यजीद की नमाज मकबूल हो सकती है? बोलिए। तो पता चला कि नमाज दोनों जगह पर हो रही है, लेकिन नमाज उन 72 की कबूल हो रही है और 73 हूर थे जो बाद में आ गए थे। तो नमाज जिनकी मकबूल हुई वो एक थे, पढ़ी तो 100 जगह जा रही थी, मकबूल एक जगह हुई, इसलिए हुई कि नमाज उनकी मकबूल हुई कि जिन्होंने सर खुदा के आगे दिया, दिल मुस्तफा और आले मोहम्मद। ये निस्बत और करण तबलीगियों जब तक पैदा नहीं करोगे, सर मूंड मूंड के थक जाओगे, कयामत में फैसला होगा। अभी बताता हूं, कोई नमाज मकबूल नहीं होगी। और ये आप कहते कैसे मसले? मैंने कहा ये हल हो चुके हैं पगले, ये तो हल हो गया है। नहीं समझ रहे आप मेरी बात? ये हल हो गया है, सूरह मुनाफिकून पढ़ो, ये हल हो चुके हैं मसले। ये कोई मुनाजरों के मसले, ये कोई इश्तिहादी मसले है, ये कोई फुरू के मसले है कि जिस पर राय नहीं जाए? अरे ये मसले तो हल हो चुके हैं, ये मसले हल हो चुके हैं कि नफ्स नमाज मकबूल नहीं, नमाज वो मकबूल है जिसकी इमामत इश्क मुस्तफा कर रही हो। नमाज वो मकबूल है जिसकी इमामत एहतराम रिसालत में हो रही हो। जिसकी नमाजें महज नमाज है वो मुंह पर मार दी जाएगी, और जिसकी नमाजें ताज़ीन मुस्तफा की इक्तदा में होगी वही नमाज मकबूल होगी। वही नमाजें बोलिए, वही नमाजें बोलिए। यानी क्या मकसद हुआ इसका? कि नमाजें वही मकबूल होगी जिसमें निस्बत और एहतराम होगा, जिसमें निस्बत। और बोलिए, अब यहां पर एक बात सुनिए, कुरान सब पढ़ रहे हैं, कुरान, ये भी कुरान पढ़ रहा है, वो भी कुरान पढ़ रहा है, वो भी कुरान पढ़ रहा है, वो भी कुरान पढ़ रहा है। इसलिए उलमा ने इस तफसीर को राय इसलिए रखा
कि कुरान को 2600 लोग पढ़ेंगे। आज तो हिंदुस्तान में सुन्नियों से मुसलमानों से मुनाजरा करने के लिए पंडित जी कुरान पढ़ता है, पढ़ता नहीं पढ़ता, नेट पर देखिए आप, सिख भी कुरान पढ़ता है। मैं ऑस्ट्रेलिया गया तो मुझे किसी ने कहा कि सिडनी में ईसाइयों का मुनाजर है, ये भी जरा सुनिए डॉक्टर साहब, और उसका नाम भी मेरे ज़हन से निकल गया, यूट्यूब पे उसके मुनाजरों की क्लिप है, वो मुसलमानों से मुनाजरा करता है और वो मुसलमानों को कहता है और वो खुद उसकी पूरी डिबेट मौजूद है, वो कहता है जी मैं सऊदी अरब गया, तवज्जो सुनना, सऊदी अरब गया। मैंने सऊदी उलमा से पूछा कि हम अगर हजरत ईसा को अल्लाह के साथ मिला दें तो हम हो जाते हैं मुशरिक, तुमने खाना काबा में जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के कदम रखे थे तुम मोहम्मद कैसे, ये उसने तकरीर में कहा, समझ रहे मेरी बात। उन्हीं मजदियों से पूछा कि अगर हम हजरत ईसा के बारे में जुमला कहें तो हम मुशरिक, तुम हजरे अस्वद को पत्थर को, जबकि ये इमारत भी पत्थर है, तुम खुद कहते हो ना ये पत्थर खुदा है, ना ये पत्थर खुदा है, ना काबे की इमारत खुदा है, कुछ भी खुदा नहीं है, तो ये जो तुम चक्कर लगा रहे हो, ये जो तुम चक्कर लगा रहे हो, ये हजरे अस्वद को चूम रहे हो, ये शिर्क नहीं होता। तो वो खुद कहता है कि मजदियों ने मुझे कहा कि हम खुद कंफ्यूज हैं, मजदियों ने क्या कहा, हम क्यों खुद कंफ्यूज हैं कि जब मानना खुदा को है तो हजरे अस्वद की क्या जरूरत, मानना खुदा को तो इसकी क्या जरूरत है, लेकिन अगर कोई नजदी सही कह देता कि ये खुदा नहीं खुदा के बारगाह के जरिए है तो ये मानता तो हमारा अकीदा साबित होता ना, तो हमारे अकीदे को कहने की बजाय उसने ये कह दिया कि कंफ्यूजन हो गई, लिहाजा इस्लाम की सही नादी अगर की है तो अहले सुन्नत, जो ईसाई को भी जवाब दे सकता है हिंदू को भी जवाब दे सकता है, जो बोलिए ईसाई को भी जवाब दे सकता है और हिंदू को भी जवाब दे सकता है। अभी मैं आगे आ रहा हूं, अभी सवाल को बहुत कीमती हवाला आपके सामने आ रहा हूं, जरा तवज्जो रखिए। अब मैं आप में से कईयों का ज़हन नहीं जानता लेकिन आप आए हैं तो मुझे आपकी सतह पर आकर कुछ बातें समझानी है, इसलिए मैं थोड़ा बातों को फैला रहा हूं ताकि आपके ज़हन में ग्राउंड बन जाए और जो मैं लाकर रखना चाह रहा हूं आप सुन सके। तवज्जो रखिए इस बात पर, कुरान तो सब पढ़ेंगे, इख्तलाफ क़िरात में नहीं है, इख्तलाफ तफ़हीम में, और तफ़हीम में भी नहीं है पहले फहम में। ओ गणेश जी तफ़हीम और कुरान, मैंने कहा फहम कुरान तो आता नहीं, तो उनको तफ़हीम और कुरान लिखी है, 3600 गलतियां उसमें, अपनी जान नहीं छुड़ा सकते, जगह जगह मनगढ़ंत हदीसें लिखी हैं और जहां हुजूर की अजमत की बात आई उसका इनकार कर दिया। जैसे रद्दुश्शम्स का मसला आया तो मौदूदी ने बरमला कहा कोई हदीस ही नहीं है, और मैं बताता हूं सूरह कहफ में दर्जनों जगह पर उसने झूठी हदीसें लिखी हैं, उसकी कोई सर पांव ही नहीं है, सही है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में यहां तक लिख दिया कि हजरत नूह ने अपने बेटे के लिए दुआ की, ये जाहिलियत का जज्बा उनके अंदर मौजूद था, ये हजरत नूह के बारे में लिखा ना कि जाहिलियत का जज्बा उसके अंदर मौजूद था। तो मुनव्वर हसन से तो बड़े बदले लेने हमने, नहीं समझिया, अगर फौज पीछे होगी तो हमने क्या करना है, हमने तो बदले लेने हैं क्योंकि अंबिया की गुस्ताखियां की हैं। सैयदा खदीजा के बारे में मौजूद ने यह बात लिखी है कि सैयदा खदीजा ने वही सीरत दो आलम का वही का बयान आप पढ़े, कहा जी हजरत खदीजा ने तो हुजूर को कहा था घबराते क्यों है, ये कपकपाहट आप पर आ रही, तो क्या वजह है, मैं तो पीरी मैं तो अभी माल समेटने की तैयारी करती हूं और आप पीरी की दुकान चमकाने की कोशिश कर रहे हैं, तो हमने तो अभी हजरत खदीजा की तौहीन का तो बदला लेना है ना, बोलो लेना नहीं लेना, लेना कि नहीं लेना, यानी किस एतबार से लेना, इस एतबार से कि अगर रियासत खुदा की कसम हमारे उलमा फतवा ना देते और यही हक है और इस पर मानना है तो हम वो बात भी आगे बढ़कर कहते, लेकिन इस बात पर ये बात अर्ज कर रहा हूं आपके सामने कि सैयदा खदीजा हो अंबिया हो सालिहीन हो इनसे मोहब्बत आप अल्लाह के लिए है, लिहाजा मुकाबला इस एतबार से होगा कि जो इनका अदब करने वाला होगा तुम्हारी नजरें उसी की अदब में झुकेंगी और जो इनको दिमाग और आंखें दिखाने वाला होगा तुम्हारी अकीदत की नजरें इनके सामने कभी बोलो नहीं झुकेगी कभी। ये वोट जो देते हो ना इनको वोट देना हराम है, वोट देना हाँ मैं मुकाबले की ताकत नहीं रखता अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि अकेला हूं। इंसान अपनी बात उस अकीदे से कर सकता है जो खुद कर सकता है, इनको वोट देना भी हराम है, इसलिए कि जिसके मिजाज में जिसकी घुट्टी के अंदर इहानत रसूल और तौहीद का बाग मौजूद हो उसके अंदर आप हिस्सा लगाकर सिर्फ रोड और ब्रिजिस के चक्कर के अंदर आप पढ़कर अपनी आखिरत क्यों खराब कर रहे हैं। अब सुनिए कुरान हर जगह पढ़ा जा रहा है, कुरान हर जगह पढ़ा जा रहा है, इख्तलाफ किरात में नहीं है, इख्तलाफ फहम में है, समझने में। किसने बोलिए, बहुत आसान सोल्यूशन बता रहा हूं, इख्तलाफ मैं कहता हूं जी मुनाजरों की जरूरत नहीं है,
اس فارمولے پر آئیے, اختلاف ختم, فرقہ واری ختم, اور یہ مجمع علیہ اصول ہے. اور مجمع علیہ اصول کیا ہے کہ قرآن میں پڑھوں تو آپ اعتراض نہیں کریں گے, اگر بہترین قاری پڑھے اس کے مقابلے میں ان کی پارٹی کا کوئی بہترین قاری پڑھے تو. تلاوت میں اختلاف نہیں ہے, تلاوت میں اختلاف یہ جو میں عمومی معنی کر رہا ہوں اس کا عمومی, اور ظاہری معنی جو کر رہا ہوں, اور من کل وجوب بات نہیں کر رہا, لیکن آپ کو سمجھانے کے لیے کر رہا ہوں کہ قرآن قرآن کے پڑھنے میں اختلاف نہیں ہے, اختلاف ہے سمجھنے. کس نے بولی ہے؟ تو لہذا آپ قاریوں کو سائڈ میں کریں, جو سمجھتے تھے ان کو تلاش کریں, کیونکہ جب قرآن ایک اس لیے ہوئی کہ قاریوں کو ہم نے پکڑا تو تلاوتیں ٹھیک ہو گئی, اب مفسر اور ترجمے والوں کو پکڑے تاکہ ترجمہ ٹھیک ہو جائے. تو جب تلاوت اور ترجمہ ٹھیک ہو گیا تو پھر سواری ختم ہو گئی. نہیں سمجھا؟ سمجھ رہے میری بات؟ تو ترجمے کے اعتبار سے ترجمہ کنہوں نے کیا؟ یہی حضرت فاضل سیالکوٹی رحمت اللہ علیہ, عبدالحکیم سیالکوٹی رحمت اللہ علیہ اسی حاشیہ بیضانی میں صرف آتا کی تفسیر میں لکھتے ہیں کہ قرآن کا فہم, قرآن کی سمجھ بھی عطا کی گئی ہے, وہ تین جماعت. اور سن, یہ اصول ہے, یہ اصول ہے, یہ اختلافی بات نہیں ہے, یہ اجتہادی مسئلہ نہیں ہے, اصول ہے. اجتہاد اس پر کیا جاتا ہے, اس کو نہیں چینج کیا جاتا, بنیادی پرنسپل چینج نہیں ہوتے, وہ تو مسلم رہتے ہیں. اس سے جو مسائل علت کے اعتبار سے استخراج استنباط کرنا ہے وہ بعد میں دیکھے جاتے ہیں. تو جو نچلے مسئلے ہیں جو اس پر قیاس کریں گے وہ اجتہادی ہوں گے, لیکن یہ اصول اپنی جگہ پر مسلم رہے گا. یہ اصول بولی اپنی جگہ پر. اور مسلم کیا ہے؟ قرآن کو سمجھنے کے لیے تمہیں ضرورت ہوگی, سب سے پہلے تم دیکھو نبی نے کیا ترجمہ کیا. اس لیے کہ قرآن کو سمجھنے والی تین جماعت ہے, سب سے پہلے نبی کی جماعت. پھر کون لگے ہوئی؟ ہمارے ڈاکٹر صاحب. میں نے کہا ڈاکٹر تو بہت دور ہے ابھی, بھائی ابھی رکے رہو. عبدالحکیم سیالکوٹی رحمت اللہ علیہ اصول نقل کرتے ہیں کہ قرآن کو سمجھنے والی جماعت پہلے انبیاء کی ہے, یعنی میرے آقا کی ہے, ٹھیک ہے. دوسری جماعت اولیاء کی ہے. بولو سبحان اللہ. دوسری جماعت اولیاء کی ہے. یہ نہ دیکھنا مجھ سے کئیوں کا اختلاف ہوگا, میری ذات کو رد کر دینا, لیکن جو میں بات کر رہا ہوں اس سے اختلاف نہ کرنا, ورنہ ایمان کی خیر نہیں ہے. پھر یہ وہ ضروری چیز ہے جس کا میں بھی محتاج, آپ بھی محتاج. آج اس پراشوب دور میں اپنی موت اور لوائے ہم تلے جمع ہونے کی حقیقت کو یاد رکھ کر اس بات کو سنیے, حق سنیے. فرمایا قرآن اس نے سمجھا وہ ذات مصطفیٰ ہے, ثم ان علینا بیانہ کا تاج نبی کے سر پر ہے. قرآن اس نے سمجھا وہ حضور کی ذات, پھر اس نے سمجھا وہ اولیاء کی ذات. فرما پھر تیسری جماعت وہ جو ممبروں پر علماء بیٹھ کر قرآن سمجھاتے ہیں. تیسری جماعت کون سی ہے؟ جو ممبروں پر بیٹھ کر قرآن سمجھاتے ہیں. اختلاف ممبر والے پر ہوا ہے, اختلاف ممبر والے پر ہوا ہے. میں کہتا ہوں اٹھ کر دوسری جماعت کے پاس چلو, اس لیے کہ تیسرا ان دونوں کا ترجمان تھا. اگر اس نے گڑبڑی کر لی ہے تو دو تو موجود ہے, دو تو موجود ہے, لہذا وہ اپنی جگہ پر مستقل نہیں تھا. تیسری ذات مستقل نہیں تھی, وہ محض ترجمان تھی. اگر اس نے گڑبڑ کی تو اٹھ کر دیکھو کہ اولیاء نے اس کا معنی کیا. بولو سبحان اللہ. اولیاء نے اس کا معنی, بولو اولیاء نے اس کا معنی. اب میں کہتا ہوں اولیاء نے اس کا وہی معنی کیا جو غوث پاک نے فتوح الغیب کے اندر عقیدے لکھے ہیں, ملا شریف کے بارے میں, علم غیب کے بارے میں, حاضر ناظر کے بارے میں, اولیاء کی مدد کے بارے میں. غوث اعظم تو یہاں تک فرماتے ہیں فتوح الغیب شریف, اور فتوح الغیب کوئی بندن بازی نہیں ہے معاذ اللہ, یہ غوث اعظم کی سند کے ساتھ وہ عظیم کتاب ہے جس کو ابن تیمیہ نے بھی اپنے فتاوی جلد نمبر 11 کے اندر قبول کیا ہے. یہ جو ابھی سعودی عرب نے فتاوی شائع کیا نا, اس کی جلد نمبر 11 کتاب التصوف ہے, 3600 مقالے, یوں تو تقریباً 60 کے قریب تقریریں ہیں جو غوث اعظم اپنے منبر پر فرماتے تھے. وہ تقریریں اٹھا کر ابن تیمیہ نے اس سے مسائل نکالے اور غوث اعظم کی شان بیان کی ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ الحق و شہید بھی رہا, اس کی سب سے بڑی سند یہ ہے کہ اولیاء کا سب سے بڑا دشمن اس کتاب کو قبول کرنا. سمجھ رہے آپ؟ اولیاء کا سب سے بڑا دشمن اس کتاب کو قبول کر رہا ہے. اور غوث اعظم سے کسی نے پوچھ لیا کہ بندہ ولی کیسے بنتا ہے؟ اوے یہ سنیوں کی گپ نہیں ہے. کہتے جی آپ نے ہندوستان سے عقیدہ لے کر آئے. میں نے کہا رامائن تو لایا تھا, ہم قرآن ہی لائے ہیں الحمدللہ. رامائن آپ لے آئے تھے, ہم قرآن ہی لائے ہیں.
इसलिए कि रामायण में लिखा था कि सब एक जैसे, कुरान में लिखा है कि रहमान के बंदे और हैं और शैतान के बंदे और हैं। ये कुरान में लिखा है, समझ रहे मेरी बात आप? ये कुरान में लिखा है। तो सुन्नी अल्हम्दुलिल्लाह दरगाह शरीफ मुकद्दसा के अंदर जो बैठा है, जो नजरिया लेकर बैठा है, अगर ये कचोसा ये दिल्ली ये खैराबाद ये बरेली ये सहारनपुर से लेकर आया है तो यकीदा वही है जो अल्हम्दुलिल्लाह मदीने से करबला करबला से बगदाद होता हुआ हिंदुस्तान। समझ रहे मेरी बात आप? अब जरा तवज्जो के साथ इस बात को सुनिए कि तर्जुमे में जब इख्तलाफ हो तो फिर औलिया की तरफ आएंगे और इसमें सारे मसले हल होते हैं। गौसे आजम की किताबें मार्केट में मौजूद है, शाह अब्दुल्लाह साहब की किताबें मौजूद है, दाता साहब की कश्मीर मालूम सही साहब के साथ मौजूद है, रसायल कोशेरिया मौजूद है। ये अकायद की तसव्वुफ के साथ साथ नजरियात की वो किताबें का नताइज अशरफिया शरीफ आप देखिए, ये वो अजीम सनदे वाली किताबें हैं जिससे हम अपने अकीदों को दुरुस्त करते हैं। हजरत गौसे आजम से किसी मुरीद ने यूं ही पूछ लिया कि हुजूर वो चही का मुरीद था, ये 40वां खुतबा है, पूछा हुजूर ये वली जो है, ये बंदा जब वली बनता है तो कैसे बनता है, और ये भी बता दे जब बन जाए तो उसको कैसे पता चलता है मैं वली हो गया। ये बात तो गौस पाजी बता सकते हैं ना। तो बात मैं इतना जोर लगा के जो कह रहा हूं आपको समझाने के लिए, ये कच्ची नहीं है, इसलिए मैंने सनद पर मुख्तसर सी बात कर दी आपके सामने, ठीक है? क्योंकि हम तो रहते हैं इस माहौल में, तो लिहाजा हम आपको कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं फैलाएंगे यहां से जाने के बाद कोई आप पर एतराज कर दे। अल्लाह की इज्जत की कसम इन मशाइख के नारायण का सदका है कि जो बुजुर्गों ने जिस एतबार से लिखा है वो आप तक पहुंचा रहे हैं, उस दर्द और तकलीफ के साथ पहुंचा रहे हैं, रातों को जाग जाकर खंगाल खंगाल कर पहुंचा रहे हैं, सिर्फ इस समाज के साथ खुदा के वास्ते इनके कदमों से जुड़ गए हो तो भागना नहीं, सही मंजिल पर आ चुके हो, सही जगह पर आ गए हो, सिर्फ इसी अजर का हम तकाजा तुमसे करते हैं। तवज्जो रखिए, हजरत शाह गौसे आजम रजी अल्लाह तआला से जब पूछा गया, और गौसे आजम अल्लाहू अकबर हैं, गौसे आजम से जब पूछा गया और गौसे आजम के बारे में शाह अब्दुल्लाह मौदी से दिल्ली ने क्या लिखा हमात में, गौसे आजम पूछा कि वलियों में सबसे बड़ा दर्जा किसका होता है, तो शाह अब्दुल्लाह कहते हैं जिसमें जज्ब होता है, जिसमें जज्ब की कैफियत, ये जज्ब कई मानों में है लेकिन आपको समझाने में इस इबारत पढ़ता हूं कि जिसमें जज्ब की कैफियत होती है, जिसमें ईशा कलंदरी की कैफियत होती है, यानी एक वो शेख कहे गर्दन रख तो गर्दन उतार दे, दीन के लिए जब अजान हो फजर की अजान हो तो बिस्तर उसको आराम न दे, खुदा की बारगाह में सजदा आराम दे, ये जज्ब की कैफियत है। पूछा गया विलायत का असल में आया ये जज्ब है, तो पूछा ये उम्मत में आया कैसे, कहा हजरत अली के जरिए आया। शाह लिखते हैं उम्मत में राह जज्ब को, क्योंकि हर सहाबी की जुजी फजीलत है, हम अहले सुन्नत है, फजीलत अल इतलाक से सिद्दीक अकबर की मानते हैं, लेकिन खारजी नहीं है इसलिए जुजी फजीलत सबकी मानते हैं, बोलो सुभान अल्लाह, राजी नहीं है इसलिए खलीफा बिना फसल हजरत अबू बकर को मानते हैं, खारजी नहीं है इसलिए मौला की जुजी फजीलत को भी मानते हैं, लिहाजा अहले सुन्नत वो है कि जो इफराद और तफरीद से हटकर इत्तेदाल की राह है। पूछा हजरत शाह अब्दुल्लाह से कि ये बताइए कि उम्मत में ये कमाल को लाने वाला कौन है, का अली है, का इसकी कोई मिसाल है, का शेख अब्दुल कादिर, का सुनो उम्मत में राह जज्ब को खोलने वाले अली और उसकी काबिल तरीन मिसाल शेख अब्दुल कादिर जिलानी। इससे गौसे आजम के मर्तबे को आप देखिए, जब पूछा गया हुजूर क्या गौसे आजम ने नहीं पढ़ा ये आयत, गौसे आजम ने नहीं पढ़ी थी, والذين يدعون من دون الله يا ادغوس اعظم کو نہیں آتی تھی وما نذل من يدعو من دون الله یہ غوس اعظم کے پڑھ سکتے تھے ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا غوس اعظم کو نہیں پتہ تھا غوس اعظم تو 55 سال تک قران کا درس دیتے تھے اور پہلی تقریر اپ نے 55 سال کی عمر میں کی ہے جو برملا اپ آئے ہیں لوگوں کے سامنے تو 55 سال 90 سال کے قریب عمر شریف ہے 55 سال تو صرف ریاضت اور تس میں رہے और बरमला के मिंबर पर आए तो उस वक्त आपकी उम्र 50 साल से ज्यादा था। जब आपने अपना इजहार फरमाया तो उमर शरीफ 50 साल से बोलिए ज्यादा थी। अब तवज्जो कीजिए यहां पर, गौसे आजम से किसी ने पूछा हुजूर बंदा वली कब बनता है, यानी कि लोटा उठाए तीन दिन अल्लाह के वली, अल्लाह हमने कहा वो अल्लाह के वली होते तो चर्च के केस में पकड़ा जाते, फिर अभी देखो कि एक दहशतगर्द पकड़ा गया उनसे, पढ़ते हो मीडिया देखते अखबार देखते हो तो कुछ सुनो, हम इस सतह पर आकर बात नहीं करना चाहते लेकिन इसलिए आ रहे हैं कि तुम कुछ समझदार तो बनो, तुम अपनी सतह को तो बुलंद करो, तू अपनी सलाहियत को इंक्रीज करो, ऊपर लाओ
और अपने अंदर से कंफ्यूजन दूर करो। जब बादशाहों के साथ बैठो तो दिल भी फिर शेरों वाला रखो। समझ में आई बात? फिर शेरों वाला रखो और ये दिल पूरा पूरा मुस्तफा को, ये पूरा पूरा औलिया को दो। इसमें तजज्जुब ना लाओ, निफाक ना लाओ। नहीं यार ये तो सख्त बात है, ये ऐसा नहीं होना चाहिए, वैसा नहीं होना चाहिए। मैंने कहा फिर मुर्शिद के पास जाकर कुछ जरबे लगा। ये गैर की मोहब्बत आप हो रही है, ये दिल तो था मुस्तफा का, मुस्तफा के गुलामों का। इसमें तो अकीदत उसकी होनी चाहिए थी जो हुजूर का रब करे। अगर इसमें लिहाज गुस्ताखों का आ गया तो समझ ले तेरे पास निस्बत नहीं पहुंची, फौरन जा शेर के पास, क्योंकि ये मुल्ला बता रही है रूहानी काम है कि शेख उस पर तवज्जो करे और तेरे दिल की तकदीर करे और तेरे अकीदे के अंदर अकीदे को रसूख करे। गौसे आजम से पूछा, हुजूर बंदा वली कब बनता है और बन जाए तो कैसे पता चलता है? तो गौसे आजम ने एक खुतबा देते हुए इरशाद फरमाया, फरमाया चंद चीजें बंदा छोड़े ना तो विलायत की जमानत मिल जाती है। फरमाया क्या? फरमाया पहले हसद छोड़े, बोझ छोड़े, रियाकारी छोड़े, तसन्नो छोड़े, اخلاق رذیلہ خبیثہ چھوڑے۔ فرما لا تطمع ان تدخل في زمرۃ الروحانیین حتى تبادی وتبادی من جملتی، جب تک تو یہ غلیظ اخلاقی عادتیں چھوڑے گا نہیں تو تصور بھی نہیں کرنا تو اولیاء کی جماعت میں آئے گا۔ مرید نے سوال کیا، حضرت اگر چھوڑ دیا، چلو مان لیا، پھر کیا ہوگا؟ فرمایا پھر تو یہ ولایت کے دروازے کے اندر کرے گا، خدا اندر کرے گا۔ کہتے یہ ولی کیا کر سکتا ہے؟ میں نے کہا جو تم نہیں کر سکتا یہ ولی کر سکتا ہے۔ دروازے کے اندر تجھے خدا کرے گا۔ دوسرا سوال تھا کہ اسے پتا کیسے چلے گا میں ولی ہو گیا؟ غوث اعظم کہتے ہیں ایسے پتا چلے گا کہ وہ تو منو علی الاسرار والعلوم الدنیہ ویرد علیک التکوین۔ فرمایا کہ پھر وہ دیکھے گا لوگوں کے چہروں کو، دیکھے گا اور چہروں کی جگہ پر لوگوں کے راز اور دل کی باتیں آ رہی ہیں۔ وہ آنکھیں بند کرے گا تو پوری بستی کے اشارے اس کو آ رہے ہوں گے۔ وہ تو منو علی الاسرار وعلوم الدنیہ، خدا اسے اپنے اسرار اور راز غیب کے کارخانے کا چوکیدار بنائے گا۔ کہ آنکھیں بند کرتے ہیں دیدار کے لیے، پھر اس کی آنکھیں بند ہوگی، وہ لوگوں کے دلوں کو دیکھ رہا ہوگا۔ یہ غوث اعظم اپنے مرید کے لیے مان رہے ہیں، توجہ ہے، یہ خبیث رسول اللہ کے لیے شرک کہتے ہیں، یہ عقیدہ غوث اعظم اپنے مرید کے لیے مان رہے ہیں۔ سمجھ رہے میری بات؟ آپ توجہ اس پر رکھنا۔ فرمایا کہ وہ غیب کی اس جگہ پر پہنچے گا کہ اس کے سامنے غیب شاہد ہو جائے گا، حاضر ہو جائے گا، اور فرمایا اس کے بعد ایک کمال کا مرتبہ ایسا آئے گا، وہ یرد علیک تکلیم، وہ پتھر کو پکڑ کر کہے گا سونا ہو تو سونا ہو جائے گا۔ خدا اسے کن کی طاقت دے گا، اختیار تکلیم دے گا۔ علماء بیٹھے ہیں، نجلی حضور کے لیے اختیارات تکلیم کو شرک کہتے ہیں، اختیارات تشریح کو شرک کہتے ہیں۔ غوث اعظم اپنے مرید کے لیے اختیارات تکبیری مانتے ہیں۔ اس لیے ہم نے کہا یا اللہ ملا کے پیچھے نہیں چلیں گے، اولیاء کے پیچھے چلیں گے۔ تو اب اس کو پہچانے آ، سمجھ رہے ہیں؟ پہچانے ایک جگہ بحث ہوئی تو میں نے یہ حوالہ رکھا، کہ لگا نہیں یہ کوئی حدیث پڑھے آپ، میں نے کہا یہی پڑھے گئے، یہی پڑھ پہلے اس کو، کہہ رہے قرآن پڑھے، میں نے کہا یہی قرآن کا ترجمہ یہی پڑھ دوں، کہہ رہے یہ کیوں؟ میں نے کہا خدا سے منافقت کرتے ہو، ابھی تم نے نماز پڑھی اور نماز میں تم نے وعدہ کیا یا اللہ چلاؤ کے راستے پر، جن پر انعام ہوا بتا غوث اعظم انعام یافتہ ہے کہ نہیں؟ کہا ہے۔ میں نے کہا خدا سے منافقت کرتا ہے، ابھی تم نے خدا سے وعدہ کیا تھا کہ چلوں گا ان کے راستے پر جس پر تم نے انعام کیا ہے، تو انعام یافتہ بندے کا راستہ آ گیا، اب کیوں بھاگ رہا ہے؟ صراط مستقیم یہی ہے جو غوث اعظم فرما، بولیے صراط مستقیم یہی ہے جو غوث اعظم فرما رہے ہیں۔ اب آئیے ذرا پچھلی طرف، حضرت شاہ عبد العزیز محدث دہلوی رحمتہ اللہ علیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت مبارکہ جو میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا تھا، ان سے آپ کو عقیدہ ملے گا، یہ رجال اللہ ہے، ان سے آپ کو، بولیے، یہ بخاری کتاب العلم کے اندر موجود ہے۔ حضور نے فرمایا آخری دور میں علم اڑ جائے گا، علم اڑ جائے گا۔ پوچھا گیا کہ علم اگر اڑ جائے گا تو کیا کتابیں اڑ جائیں گی؟ اللہ معینی کو اٹھا کر دیکھیں، فتح الباری اٹھا کر دیکھیں، فرمایا کتابیں لائبریریوں کی زینت رہے گی، علماء نہیں رہیں گے، سمجھانے والے نہیں رہیں گے۔ تو دلیل کیا بنی؟ کہ اصل کتاب ہمارے لیے ثانوی ہے، اصل ذات اس بندے کی ہے جس کی بات کی جا رہی ہے۔
क्योंकि किताबें तो लाइब्रेरियों में होंगी लेकिन फिर भी गुमराहियां फैल रही हैं। क्यों? क्योंकि वह औलिया नहीं रहेंगे, वो समझाने वाले नहीं रहेंगे। लिहाजा सुन्नी शजरा पड़ता इसलिए है, लोगों का नाम लेता इसलिए है, अफराद का नाम लेता इसलिए है कि अफराद ही सिरात मुस्तकीम हो। अफराद ही बोलिए नहीं जी, कहते जो कुरान पढ़ो अफराद का नाम लो, कुरान पढ़ो, कुरान पढ़ो अफराद का नाम लो, कुरान पढ़ो। मैंने कहा कुरान पढ़ो अफराद का नाम ना लो तो ये जो चलना अफराद के रास्ते पर वो अफराद है कौन? कुरान कहता मैंने नबीना वो सिद्दीकीना वो शुहदाए वो सालिहीन, नबियों का रास्ता सिद्दीकीन के जरिए पता चलेगा, सिद्दीकीन का रास्ता शुहदा के जरिए पता चलेगा, इन सब का रास्ता सालिहीन के जरिए पता चलेगा। तो सालिहीन किसी किताब का नाम नहीं है, ये जात और फर्द का नाम है। तो सालिहीन पहले मुतय्यन करो कि सिरात मुस्तकीम पर सालिहीन होंगे। मैं एक कागज आपके आगे रखता हूँ, एक कागज अपने आगे रखता हूँ, तेरा जो दिल चाहे सालिहीन के नाम लिख, जिसको तू सालिह समझता है जाए दीवार के पीछे छुप के लिख, ताकि कोई देख ना ले, लिख। और सालिहीन का अगर तू नाम लेगा तो चार में से अगर तीन को मैं नहीं मानूं, अगर एक को भी सारे मान लिया तब भी जन्नत का रास्ता होगा, क्योंकि हर जगह हर शख्स हर एक जात अपनी जगह पर मुस्तकीम है। तो मैं ये कहता हूं कि सालिहीन का रास्ता सिरात मुस्तकीम है। तो तुम्हें कोई सालिहीन मिला नहीं मिला, ये दीन तुम तक पहुंचा किसके जरिए? किस पर तुमने एतमाद किया? किस पर तुमने बोलिए एतमाद किया? ये सुन्नी है जो एतमाद करके तकलीद भी करते हैं, एतमाद करके मुरीद भी हो जाते हैं। तो लिहाजा यही सालिहीन का रास्ता है। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी के पास एक हिंदू ने खत लिखा। अब सुनिए जरा इस बात, ये मसले हल शुदा है, ये खामखा उठाते हैं और ये टॉपिक खत्म होना चाहिए अगर आप उसको याद रखें। शाह अब्दुल अजीज मुहद्दिस देहलवी को एक हिंदू खत लिखता है, मिलकर कहिए किसने लिखा खत? ऐसा नहीं, जरा जोर से बोलिए, किसने लिखा खत? हिंदू ने। किसने लिखा? और मुझे कहने दीजिए फतावे का तर्जुमा भी देवबंदियों ने किया हुआ है, ब्राह्मण ने किया। किसने सवाल किया? बोलो मिलकर, ब्राह्मण ने सवाल किया। ब्राह्मण ने यह नहीं कहा, ब्राह्मण ने यह नहीं सवाल किया कि मजार अलग और मूर्ति अलग। ब्राह्मण ने यह सवाल किया शाह साहब से, और शाह साहब गैर मुतनाज़ा शख्सियत है, उनके अकीदे की दुरुस्तगी की बिना पर उन्हें जन्नती कहा जाता है, उनके अकीदे की दुरुस्तगी की बिना पर उनको मुक्तदा कहा जाता है, उनके अकीदे की दुरुस्तगी की बिना पर उनको इमाम कहा जाता है। उनकी किसी एक तहरीर में भी गुमराही आ जाए तो इमामत नहीं रहे। अगर एक तहरीर के अंदर भी मजहबियत के शिर्क या इल्हाद आ गया तो इमामत तो नहीं रहेगी, क्योंकि एक कुफर जो है सब चीज को उठा देता है और ईमान जो है वो सारे कुफर को उठा देता है। अब जरा सुन लीजिए इस बात को, शाह साहब से जब सवाल हुआ तो मैं जो चाहता हूं, तो सवाल हिंदू ब्राह्मण ये कर रहा था, किसी मुसलमान ने आज तक ये सवाल नहीं किया। ये जो आज ये जो राग लप रहे हैं ना और ये इसको जिक्र कर रहे हैं कि जी ये क्या हिंदू जो है वो प्रसाद बांटता है और ये नियाजे बांटते हैं, ये यूट्यूब पर भरी हुई चीज है। हिंदू जो है वो प्रसाद बांटता है और जो है ये नियाजे बांटते हैं। हमने कहा दोनों में फर्क नजर नहीं आता तुझे? अल्लाह तो फर्क करता है, फर्क नजर नहीं आता, फर्क क्या है? तो मैंने कहा फिर आजा, हिंदू जो है गंगा का पानी पीता है, मुसलमान जो है वो जमजम का पानी पीता है, तो फिर फर्क करके बता। हिंदू जो है वो मुर्दी को चूमता है जो पत्थर है, मुसलमान अजरे अस्वद को चूमता है वो भी पत्थर है, अब फर्क करके बता। और ये फर्क आप देखिए बुखारी में मौजूद है, जब सफा मरवा का हुक्म आया तो हुजूर ने फरमाया सफा मरवा में भागो, तो सहाबा ने कहा हुजूर कैसे भागे? कहा क्यों? का वो तो काफिर ने अपने बुत रखे आसाफ और नाइला, ये दो बुत थे, ये दो बुत थे मक्का के कुफार के, ये बुत रखे थे और वो उसकी ताजीम में दौड़ रहे थे, वो उसकी ताजीम में दौड़ते थे। अब देखें जाहिरी स्टाइल बिल्कुल प्रैक्टिकल तौर पर एक ही है, अब वो दौड़ रहे हैं, सरकार ने साहबों को कहा तुम भी दौड़ो, तुम भी दौड़ो। तो साहबा तालिब इल्म है, तिरवीज है हुजूर के, साहबा पर तबर्रा नहीं हो सकता, इसलिए कि हुजूर के शागिर्द हैं। हाँ, जब हुजूर की लम्हात जाहिर मुकम्मल हो गई और जब डिग्री उनको दे दी गई कुल्लू मुदून, तो अब बताओ कि फिर उन्होंने कोई ऐसा फैसला किया? और ये कुल्लू मुदून की सनद जो है ये सहाबा के सरों पर ऐसे है कि अगर कोई तारीख कहे ना हजरत अमीर मुआविया ने ऐसा किया, हम कहेंगे तारीख को डब्बे में रख दिया, डस्टबिन में डाल, इसलिए कि कुरान ने कह दिया है कि वो कर रहा है कि मुल कुफ्र वल फुसूक वल इसयान उलाए हम राशिदून, हदीस में आगे कुल्लू मुदून। अब वही बात अमीर मुआविया के बारे में मानी जाएगी जो उनकी सहाबियत को साबित करेगी, जो सहाबियत के खिलाफ होगी हम उसको दीवार पर मारेंगे, इसलिए कि जो सहाबी है उसको तार से बचाना ही अहले सुन्नत। अब ये जुमला सहाबा के बारे में, समझ रहे आप, ये जुमला सहाबा के बारे में। अब सुनिए यहां पर जो बात मैं आपकी खिदमत अर्ज कर रहा हूं,
बड़ी कीमती बात है। वो ब्राह्मण सवाल क्या करता है, ये सवाल जो आज गर्दिश कर रहा है ना कि जनाब जो है ये मजारात की तरफ जाते हैं, कुफार जो है वो बुतों की तरफ जाते थे, वो भी वसीला तलाश करते थे। अरे भाई वसीला अपनी जगह पर जायज है, अगर कोई गलत तलाश कर रहा है तो हम क्या करें। उसको जाना है बस में बैठकर लांडी, वो बैठ गया हरचौकी की गाड़ी में, वो निकल गया बलूचिस्तान, तो क्या बस में बैठना नाजायज हो जाएगा। बोलो ना भाई, बस में बैठना तो ठीक है, अबे लेकिन नंबर तो देखो पहुंचा सकेगी कि नहीं पहुंचा सकेगी। तो नफ्स वसीला तो जायज है लेकिन जरिया जिसको तुमने बनाया वो अलग था। मुसलमान सुन्नियों ने जरिया सही बनाया, इसलिए खुदा की रहमत मिल गई। जरिया तो है, जरिया बनाया, और जरिया कैसे नहीं बनाया। सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह अलैहिम हुजूर के पास आए और अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला मजदहू की मोहब्बत जब भड़क उठी तो तकाजा किया कि हुजूर हम इश्क मोहब्बत के नजराने पेश करना चाहते हैं। सरकार समझ गए कि अब इनकी तौहीद उरूज पर है, इनका यकीन उरूज पर है, इन्हें खारिज में ऐसे मज़ाहिर दिखाने पड़ेंगे जिससे ये करार पाए। फरमा क्या चाहते हो, अल्लाह की मोहब्बत का सुरूर बढ़ गया है। फरमा अच्छा जाओ हजरत अस्वद को चूम लो, ऐसा ही है जैसे खुदा के हाथ को चूम रहे हो। ये बुखारी किताबुल हज में है। फरमा जाओ अल्लाह जाकर हजरत अस्वद को चूमो, उस काले पत्थर को चूमो, ये ऐसा ही है जैसे तुम खुदा के हाथ को चूमते हो, इसलिए कि खुदा तक तो डायरेक्ट कोई नहीं हो सकता, उसके लिए जरिया होना चाहिए। फरमाया जाओ हजरत अस्वद को चूमो, और इसलिए से चूमो कि वो अल्लाह का हाथ है। तो हजरत अस्वद को हुजूर ने चूमा था, वो अल्लाह का हाथ बन गया, तो पता चला हुजूर से चूमे वो पत्थर भी हो वो खुदा तक पहुंचा दे, तो मेरे मुस्तफा की जात में कितना कमाल है, वो ऐने जात में कितना कमाल है। आप समझ रहे हैं, वो ऐने जात में कितना कमाल है। कहते जी ये दोनों तरफ से एक ही चीजें हैं, ये हिंदू भी यही करता है, मुसलमान भी यही करता है। तो मैंने कहा आज तो चैनल ऑन है, अगर कोई मक्का शरीफ का चैनल लगाने के बाद इंडियन चैनल लगा है और दोनों जगह पर है तो पानी ना, उधर जमजम है इधर गंगा का पानी है, उधर मूर्ति है इधर हजरत अस्वद पत्थर का है, उधर मूर्ति के गिर चक्कर घुमा रहे हैं या काबा जो पत्थर का उसके गिर चक्कर हो रहा है, लेकिन फर्क क्या है, इसमें तो फर्क है ना। तो मैंने कहा वही फर्क यूसा नियाज के अंदर और प्रसाद के अंदर है, समझ रहे, वही फर्क मूर्ति और गुंबद वाले मजारों के अंदर है। यही तो मुझे समझा रहे हैं कि तू जहां मिला रहा है ये मिलाना दीन नहीं है, अलग अलग करना दीन है। अब देखिए कुरान सूरह नहल में क्या फरमा, दरब अल्लाह मसलन अब्दन ममलूकन ला यक़दिरु अला शय, अल्लाह फरमाता है कि मैं तुम्हें मिसाल देता हूं। अभी अल्लाह ने मिसाल क्यों दी कि खुदा के इल्म में ऐसे जाहिल पैदा होंगे जो मेरे महबूबों को पत्थरों की तरह समझेंगे, जो मेरे महबूबों को बुतों को देखकर बेकार समझेंगे। तो कितना जलाली कलाम उतर रहा है, अल्लाह खुद मिसाल के जरिए तुम्हें एक बात समझाना चाहता है। क्या फरमाया, मसलन अल्लाह एक मिसाल तुम्हें देना चाहता है, मिसाल के जरिए तुम्हें हक बताना चाहता है, मिसाल के जरिए अपने महबूबों और अपने दुश्मनों में फर्क बताना चाहता है। मौला कैसे, फरमा अब्दन ममलूकन, एक वो है एक ऐसा ठग भिखारी आदमी है कि जो मालिक नहीं है बल्कि ममलूक है, वो खुद गुलाम है, उसके जेब में कुछ नहीं, उसकी अकल में कुछ नहीं, उसके सीने में कुछ नहीं, उसमें कोई कमाल नहीं। खुदा कहता है एक वो है कि अब्दन ममलूकन के ठग भिखारी है, कुछ भी नहीं है उसके पास, कुछ भी नहीं है, ममलूक है, मालिक नहीं है, ममलूक है, मालिक नहीं है, गुलाम है, आका नहीं है, कुछ नहीं है, तलाश है, लायक देने वाला शय, उसके पास कोई कुदरत और ताकत नहीं है। ये कुरान कहता है, अल्लाह फरमाता मैं तुम्हें बताता हूं अपने महबूबों का मर्तबा, फरमाया एक वो है कि जिसके पास ना कोई कुदरत और ताकत है, कुदरत और ताकत हो क्या, वो खुद जर खरीद गुलाम है। मौला सब ऐसे होते हैं, फरमाया नहीं, वमन रज़क़नाहु मिन्ना रिज़्क़न हसना, हाँ कुछ ऐसे हैं जिन्हें हम खुद मर्तबे देते हैं उसके मुकाबले पर आया। और यहां पर सारी तफ़सीर खाई है, यहां पर मन जो है मौसूल है। हजरत क़िबला माजिद मातुरीदी रज़ी अल्लाह तआला जो अहले सुन्नत के अकायद में इमाम है, अहनाफ के अकायद में इमाम है, इमाम माजिद मातुरीदी रहमतुल्लाह अलैह, उनकी तफ़सीर छपकर मार्केट में आ गई ताबीआत अहले सुन्नत, ताबीआत अहले सुन्नत में इसी आयत के तहत, और अहले सुन्नत के इमाम काज़ी सनाउल्लाह पानीपति रहमतुल्लाह अलैह जो उसूल में इमामत का दर्जा रखते हैं, तफ़सीर मज़री शरीफ में फरमाते हैं यहां मन मौसूल आया है, ये खुदा मुकाबला बताना चाह रहा है,
और ये मुकाबले के लिए आया है। फरमाया एक वो है, मैं तुम्हें अल्लाह फरमाता मिसाल देता हूं अपने बंदों की, अपने खल्क की मिसाल देता हूं। फरमाया सबको एक ना समझना वरना मैं तुम्हें नहीं मिलूंगा, तुम जब फर्क कर लोगे तो फिर मैं तुम्हें मिल जाऊंगा। बोलो सुभान अल्लाह, मैं तुम्हें मिल जाऊंगा। सिर्फ दाढ़ियां ना देखना, सिर्फ दाढ़ियां ना देखना, सिर्फ घूमता फिरता ना देखना, हमारी इस बताए हुए कायदे से देखना। फरमाया तरब अल्लाह वस्सलाम मम्लूकन ला यक़दरु अला शय, अल्लाह फरमाता है हम तुम्हें देखे किसने, महबूब अल्लाह के कलाम हिदायत के लिए आ रहा है। अल्लाह फरमाता मैं तुम्हें बताता हूँ एक मिसाल के जरिए कि हक पर कौन है, किसके साथ तुमने चलना है। फरमाया देखो मेरे सारे बंदे एक जैसे नहीं, मेरी सारी मखलूक एक जैसी नहीं। फरमाया कुछ ऐसे हैं उसमें कि ला यक़दरु अला शय, थक भिखारी उनके पास कोई इख्तियार नहीं है, इख्तियार नहीं है। लेकिन फरमाया ये सब पर फिट नहीं करना, इनको गलती लगी हमें गलती नहीं लगी, नहीं समझिया, गलती इन्हें लगी है हमें नहीं लगी। कहने लगे कि कुरान मौजूद है, कुल लाम लेको लिनफसी नफन बला दर्रा। मैंने कहा मुल्ला जी आगे पढ़े इल्ला माशाल्लाह, पूरा कुरान पढ़े। कहने लगे जी ये आप फरमा दीजिए मैं किसी नफा नुकसान का मालिक नहीं। मैंने कहा वल्ला यक्दुर अला शय है, वमन रज़क़ना मिन्ना रिज़्क़न हसना से इल्ला माशाल्लाह, खुदा ने फर्क किया है। फरमाया कि देखो नफा नुकसान का कोई मालिक नहीं है, मालिक मैं हूं, मालिक मैं हूं, मैं नफा देता हूं, मैं नुकसान देता हूं, लेकिन मेरा नफा असबाब के जरिए आता है, मेरा नुकसान ज़राए के जरिए आता है। कुछ वो है जो इतने लानती हैं कि वो हमारी जानिब से नफा का सबब बन ही नहीं सकते, और कुछ इतने आला हैं जो सबसे पहले नफा का सबब बन जाते हैं। तो दोनों को एक जैसा ना समझना। कुरान क्या कहता है, दोनों को बोलिए एक जैसा ना समझना, मूर्ति और मजारों को एक जैसे समझने वाले जालिमों सुनो, कुरान कहता है कि ला यक़दरु अला शय अब तक ममलूकन, मेरी खल्क के कुछ लोग ऐसे हैं, मेरी मखलूक में कुछ ऐसे बंदे हैं कि जो अब्दे ममलूक हैं उनके पास कुछ भी नहीं है, कलाश है, जब वो कुछ भी नहीं है तो मांगोगे तो तुम जाहिल हो ना, जिसके पास कुछ नहीं उसे मांगा क्या जाए। तो गलती कुफार की थी, हमारी नहीं, खुदा कह चुका था ये ममलूक है मालिक नहीं। बोलो ना सुभान अल्लाह, ये ममलूक है मालिक मालिक नहीं। लेकिन जब मालिक बनाने की बात आई तो फरमाया वसखरना लहु रिहा तजरीबी अमरी है। सुलेमान घबराता क्यों है, ये हवा तेरे हाथ मुसखर कर दिया है, तजरीबी अमरी तू जहां कहेगा ये चलेगी, सारे उनकी पार्टी के लोग भी हमारी जमात के लोग भी ये लिख गए। इससे मुराद खुदा ने सुलेमान को खजांची नहीं बनाया, अफसर नहीं बनाया, बल्कि मालिक बना दिया था। इसलिए फरमाया कि हम तुझसे कोई हिसाब किताब नहीं लेंगे, जहां चाहे तू हवा चला, जहां चाहे रोक दे। तो अब देखिए खुदा कहता है कि मेरे सारे बंदों को एक जैसा न समझना, अंबिया औलिया को बुतों से न मिलाना। फरमाया एक तो वो है जो ममलूक है, जिसके वो जो खुद खुद जर खरीद है, खुद किसी के ताबे है, खुद बिका हुआ है, और उस पर कमाल ये कि ला यक़दरु अला शय, अपनी जान भी नहीं छोड़ा सकता, कोई कुदरत भी नहीं रखता, किसी को नफा पहुंचाने की ताकत भी नहीं रखता। क्या मौला सब ऐसे होते हैं? फरमाया नहीं, उसी के साथ आगे आए चलती है। दरबल्लाहु मसलन अब्दन ममलूकन ला यक़दरु अला शय वमन रज़क़नाहु मिन्ना रिज़्क़न हसना। हाँ, और कुछ हमारे ऐसे हैं जिनको हमने रिस्क हसना मिन्ना हमने दिया। खुदा क्या कहता है, ये कहते अता की दलील लाओ। मैंने कहा मिन्ना का माना करो, ये मिन्ना का माना करो। फरमाया वमन रज़क़नाहु मिन्ना रिस्क हसना, और कुछ हमारे महबूब बंदे ऐसे हैं जिन्हें हमने रिस्क हसना दिया है, हमने दिया है। देने वाला खुद देखे कि निस्बत अपनी तरफ की, मिन्ना हमने दिया। ये जो हमने कहा ना, तो फरमाया कतरे नहीं दिए, समंदर के समंदर दिए। फरमाया वमन रज़क़नाहु मिन्ना रिस्क हसना, हमने उन्हें मालदार बनाया, रिस्क हसना हमने दिया। कहते वलियों को दिया, दलील किया है। मैंने कहा यही कुरान, ये देख कुरान है, वमन रज़क़नाहु मिन्ना रिज़्कन हसना। अच्छा, रिज़्क हसना हमको दिया अल्लाह, अल्लाह फरमाता है इस लफ्ज़ में जितना गौर करें, हजरत इमाम माजी मातुरीदी कहते हैं हैरानगी है कि अल्लाह ने किस कदर अपने महबूबों को मर्तबा बता फरमाया। ये नहीं कि उनको रिज़्क हसना दिया गया, फरमाया मिन्ना हमने दिया, हमारे जरिए मिला। वो ताकत हमारी है, जाहिर से हुई,
پر تو یہ بنے کیوں؟ اس لیے کہ عالم اسباب ہے، دیتے ہم ہیں دلواتے بادل کے ذریعے ہے، پیاس ہم بجھاتے ہیں بجھواتے پانی کے ذریعے ہے، بھوک ہم ختم کرتے ہیں ختم کرواتے روٹی کے ذریعے ہے، فرمایا ایسے اسباب ہے، اس میں عالم سبب ہماری تاثیر نفع کے انبیاء اور اولیاء کا مدرسہ ہے۔ آگے دیکھے کیا فرمایا، یا اللہ تم نے دے تو دیا، ایک دن دے تو دیا نا، ابھی بانٹ تو تھوڑی سے مانتے کیوں ہیں؟ میں نے کہا آگے یہ بھی پڑھ لیں، یہ بھی خدا نے کہا کہ جب دے دیا تو وہ تالا لگا کر نہیں رکھتے، اس پر شٹر نہیں گراتے۔ آگے اللہ فرماتا ہے فہو ینفق منہ، پھر آگے اور یہ من جو ہے میں کہتا ہوں تمیز کے لیے نہیں، یہ بیان کے لیے، یہ یہاں پر بیان کے لیے فرمایا فہو ینفق منہ سرا، جو رزق حسنہ منا ہم نے جو انہیں دیا تھا وہ رکھ کر بیر نہیں جاتے، گودام میں نہیں رکھ دیتے، فرما فہو ینفقو اس کو خرچ کرتے ہیں۔ بولو سبحان اللہ، بانٹتے ہیں سرا و جہرا، خاموشی سے بھی جہاں بانٹتے ہیں، اعلانیہ بھی بانٹتے ہیں، خفیہ بھی بانٹتے ہیں، ظاہری بھی بانٹتے ہیں۔ فرمایا ایک وہ ہے جسے کچھ نہیں دیا، ایک ہے جس کو سمندر دیا۔ بولو سبحان اللہ، فرق ہوا کہ نہیں ہوا؟ بولو قرآن نے فرق کیا کہ نہیں کیا؟ ایک وہ ہے جسے کوئی قدرت نہیں، ایک وہ ہے رزق حسنا، ایک وہ ہے جو ٹھگ بھکاری لا یقدر ولا شے، جس کے پاس میں قدرت و ہمت ہے وہ تمہاری مشکل کشائی کیا کرے گا؟ فرمایا جس کو بنایا تھا اس کو حکم بھی دیا، فہو ینفق منہ وہ خرچ کرتا ہے ہمارے رزق میں سے، سرا و جہرا خاموشی سے اور اعلانیہ۔ آگے سنیے قرآن کیا کہتا ہے، جلال میں حل یستو، جملہ دیکھیں قرآن، حل یستو، اوئے بولو یہ دونوں برابر ہیں؟ بولو سبحان اللہ، یہ قرآن کہہ رہا ہے حل یستو۔ اب یہ سننی تو خوش ہو گیا، بولو سبحان اللہ۔ اب ان کو سننا چاہیے جو کہتے ہیں سب ایک ہے، اور میں کہتا ہوں خدا رہا میری بات یا تو مجھے سمجھانے کی تاثیر مل جائے اور آپ کو قبولیت کی تاثیر مل جائے۔ یہ جلالیہ کرام آپ دیکھیں، خدا نے فرق کیا، فرمایا ایک ٹھگ بھکاری ہے اسے کوئی قدرت نہیں، ایک وہ ہے جسے خزانے کے خزانے دیے گئے، جو کنگال تھا اس سے مانگنا شرک تھا، اس سے مانگنا بے ہودگی تھی، جسے ہم نے مظہر بنایا اس کو دیا بھی اور بانٹنے والا بھی۔ اور پھر خدا کیا کہتا آگے، حل یستوون، یہ دونوں برابر ہیں؟ تو فرشتوں نے جواب دیا نہیں، فرما الحمدللہ۔ یہ قرآن پڑھ رہا ہوں، اب سنیے قرآن کو، فرمایا ضرب اللہ مثلا عبدا مملوکا لا یقدر ولا شیء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد للہ بل اکثرهم لا يعلمون۔ فرمایا کہ یہ ٹھگ اور یہ بادشاہ، یہ دشمن اور یہ محبوب، کیا یہ برابر ہیں؟ هل يستوون، خدا خود سوال پوچھتا ہے۔ سنو، یہ ہمارا مقدمہ اللہ خود لڑ رہا ہے، ہم خود خدا سے کہہ رہے ہیں مولا تو خود لڑ لے، اس لیے خدا نے کہا کہ تم پیچھے ہو جاؤ، میں خود کہتا ہوں منادا لی ولیاً فقد آذنت بالحرب، جو میرے محبوبوں سے جو مورتی کو گرائے میں اس سے خوش، جو بت پر لعنت کرے میں اس سے خوش، جو میرے محبوبوں کو تیسی نظر سے دیکھے میں کہوں پیروں تم ہٹ جاؤ، ولیوں تم ہٹ جاؤ، محبوبوں تم ہٹ جاؤ، میں خود لڑوں گا۔ اس لیے کہ اس شرط آ گئی ہے کہ محبوب کے خلاف بولنے سے موہری پکڑا جاتا ہے، فرمایا بولا محبوب کو ہے، لڑائی میں خود لڑوں گا تم سے۔ اتنی بڑی شان خدا نے بتائی ہے، تو یہ شان ہم جانتے تھے؟ بولو ہم جانتے تھے، ابھی بتائی خدا نے نا، تو خدا ابھی خدا کی توحید بچاؤ، توحید بچاؤ، توحید بچاؤ، توحید بچاؤ۔ میں نے کیسے کوس نہیں کرو، ولیوں کا ذکر نہیں کرو، اللہ اللہ سے کرو، اور میں نے کہا یہ قرآن کا کیا کرے پھر، ہم تو ولیوں کو جانتے بھی نہیں تھے، ان کے مرتبے کو بھی نہیں جانتے تھے، سب خدا نے مشہور کر دیا، ان کی شان بتا دی۔ ابے عقل سے جان لے، اگر ولیوں کے ذکر کرنے سے، ان سے دل لگانے سے اگر خدا ناراض ہوتا تو یہ پیر صاحب نے تھوڑی ذکر کیا ہے، یہ تو خدا نے خود ذکر کیا ہے، بتا دیا کہ میں لوگوں کو جانچنا چاہتا ہوں، ارادہ کرتا ہوں کہ لوگوں میں فیصلہ ہو جائے، جو میرا ہے وہ میرے محبوبوں کے آگے گردن جھکائے، جو میرا ہے وہ میرے دشمنوں کو آگے سینہ دکھائے۔ فرمایا حل یستوون، کیا یہ دونوں برابر ہیں؟ تو فرشتوں نے جواب دیا نہیں مولا، یہ کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ بت اور مزار کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ مومن اور کافر کیسے برابر ہو سکتا ہے؟ ولی اور شیطان کیسے برابر ہو سکتا ہے؟ آدم و ابلیس کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟
خیر و شر کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ صراط النبی میں ہم تعلیم اور تعلیم کیسے برابر ہو سکتے ہیں؟ رب نے فرمایا اچھا سمجھ گئے تم، تو پھر سنو کیا شان ہے میرے بندوں کی کہ میرا جب میں خود دین پھیلا رہا ہوں اور ان کو اپنی عظمتیں بتا رہا ہوں اور تمہیں ان کی عظمتیں سمجھنے نہیں آ رہی ہے، تو الحمدللہ دیکھو نا پھر تعریف تم ان کی کرتے ہو، حقیقت میں ساری تعریف خدا ہی کی ہوتی ہے، حقیقت میں ساری تعریف ہے خدا ہی کی ہوتی ہے، لیکن اللہ نے حق کو آخر میں واضح کیا، بل اکثر لا یعلمون، اکثر اس میں سے نہیں مانیں گے، اکثر علم نہیں رکھیں گے، لیکن تم یہ فیصلہ کرنا کہ ولی ولی ہے، بت بت ہے، دشمن دشمن ہے اور محبوب، فرمایا جو دشمن ہے اس کا ذکر حرام، جو ہمارے محبوب ہے ان کا ذکر ہماری سنت ہے، وہ سوتے بھی ہیں نا، تو خدا کا تبل الذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما، دیکھو جناب وہ راتوں کو کیسی گزارتے ہیں، مولا کیسی گزارتے ہیں، کیسی گزارتے ہیں، فرمایا وہ کھڑے ہو کر گزارتے ہیں، وہ اپنے رب کے لیے نماز پڑھتے ہوئے گزارتے ہیں، مولا وہ کون ہے؟ فرمایا لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، وہ کسی سے نہیں ڈرتے، وہ میرے محبوب جب ہو جاتے ہیں تو کسی سے نہیں ڈرتے، کوئی چھوٹی بات ہے یہ؟ کوئی ہم اگر تعریف ولیوں کی کرتے بھی تو اس معیار تک نہیں پہنچ پاتے جو خدا نے کر دی ہے، کہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، فضیلت کے سارے دریچے جمع کر دیے، فرمایا یہ کون ہے؟ او تم کیا جانو میرے محبوبوں کو؟ یہ وہ ہے جن میں خوف ہوتا ہے نہ غم ہوتا ہے، کیونکہ دو ہی چیزیں ہیں، یا تو ماضی ہے یا مستقبل ہے، یا ماضی ہے یا مستقبل ہے، خوف مستقبل کا ہوتا ہے، غم ماضی کا ہوتا ہے، فرمایا جب ہمارے ہو جاتے ہیں نا، ہم جب خلافت کا تاج رکھتے ہیں تو ہر غم سے بری کرتے ہیں، فرمایا تم ان کی کیا تعریف کرو گے، تم ان کا عرس کیا مناؤ گے، تم ان کا ذکر کیا کرو گے، فرمایا محبوب میرے ہیں، میں بتاتا ہوں، لا خوف علیہم ولا هم یحزنون، نہ وہ ماضی کے محتاج ہوتے ہیں نہ مستقبل کے محتاج، مجھے بتاؤ جس کا ذکر اتنا کھل کے کر دیا جائے وہ خدا کے مقابل ہو سکتا ہے یا خدا کا محبوب ہوگا؟ بولو کون ہوگا؟ خدا کا محبوب ہوگا، خدا کا، بتوں سے نفرت کی بات کی گئی، بتوں سے نفرت کی بات کی گئی، نجاست کی بات کی گئی، اور جو محبوب تھے نا ان کے قدموں کو بھی حرم کی زینت بنائی گئی، آج نجدی مزاروں سے لوگوں کو بھگاتا ہے، لیکن کیا شان حقانیت ہے اہل سنت کی کہ آج اسی خانہ کعبہ میں حضرت ابراہیم کے قدم موجود ہیں، ہم کہتے ہیں جن کو تم مزاروں سے نکالتے ہو خدا ان کے قدم کو اپنے حرم میں پہنچاتا ہے، دیکھو یہ ہے دفاع، مناب علی ولی فقد آزمت بالحر، جن کو تم غیر سمجھ رہے ہو ارے غلطی تمہیں لگ گئی، تم دوبارہ آؤ سورہ نحل کی آیت پڑھو، اور یہ آیت صرف زندہ مردہ کے لیے نہیں، کافر اور مومن ہی کے لیے محض نہیں ہے، تفاصیل اٹھا کر دیکھو، اس میں بتایا گیا ہے، اس میں عبد مملوک کہہ کر بتوں کی مذمت کی گئی ہے، اور ہم رضا نہ ہو کہہ کر مننا کہہ کر اس میں ان کی شان بیان کی گئی ہے جو اللہ کے محبوب ہے، اور یہاں پر آپ سنیں یہ جو رزق کہا گیا نا، تو آپ کہیں ادھر نہ اٹک جائیں کہ رزق سے مراد کوئی چاول مل جاتا ہوں، کوئی گیہوں مل جاتا، کوئی باجرا مل جاتا، ہمارے علم کلام میں یہ بھی بحث ہے کہ رزق کی تعریف کیا ہے، یہ شراکت دیکھیں آپ، شراکت میں بحث موجود ہے، رزق کی تعریف کیا ہے، بس یہ سمجھ لو رزق کی کامل، علم کلام کی کامل تعریف یہ ہے، اللہ کی جانب سے جو اللہ کا پسندیدہ مرتبہ ہے، جو اللہ کی پسندیدہ نعمتیں ہیں اس کا حصہ عطا، بولیے اس کا حصہ اللہ عطا فرماتا ہے، جو پسندیدہ چیزیں ہیں اس کا حصہ عطا فرماتا ہے، تو فرمایا کہ ایک وہ ہے جسے کچھ نہیں دیا اور ایک وہ ہے جو اپنی جناب سے خاص حصے، خاص، اور اسی کو آگے جا کر قرآن نے آخری دس پاروں کے اندر ذکر کیا، فرمایا تتجافا جنوبہم عن المضاجع، ہمارے محبوب بندے ایسے ہیں جو رات کو ان کی پشتیں ہماری یاد میں بستروں سے نہیں لگتی، اڑ جاتی ہیں، ویدعون ربہم خوفا وطمعا، وہ رات کے وقت گڑ گڑا کر اپنے رب سے تما اور اس سے ڈرتے امیدیں لگاتے ہیں، رات کا اندھیرا ہوتا ہے تو جو سنیے، رات کا اندھیرا ہوتا ہے وہ رات کے اندھیرے پہ کھڑے ہو کر ہم سے امیدیں لگاتے ہیں، پھر قرآن کہتا ہے ومما رزقناہم، پھر ہم انہیں رزق دیتے ہیں، ينفقون، جس کو دن کے اجالے میں تقسیم کرتے ہیں، تو کیا یہ بوریاں اتر رہی ہوتی ہیں رات کو ان کے حجروں میں، چاول کی بوریاں آ رہی ہوتی ہیں؟ یہ کہتے ہیں جی قرآن کو ظاہر رکھنا چاہیے، تو میں نے کہا بیٹا ظاہری سی بات ہوگی، اب ظاہری سی بات ہوگی، رات کے اندھیرے میں، کیونکہ پورا فلسفہ ہے رات کے اندھیرے میں ہمارے وہ محبوب اٹھ کر گڑگڑاتے ہیں اور ہمیں یاد کرتے ہیں، گڑگڑاتے ہیں، روتے ہیں، ہم سے امید لگاتے ہیں،
فرماتا ہے کہ جب ہم خوش ہو جاتے ہیں پھر اسی رات کے اندھیری میں وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ ہم انہیں رزق دیتے ہیں یُنفِقُونَ پھر فرمایا جس کو وہ خرچ کرتے ہیں ادھر بھی فرمایا فَوَ يُنفِقُونَ وہ خرچ کرتے ہیں یا بھی فرمایا خرچ کرتے ہیں اب جو خرچ کرے گا تو مانگیں گے اسی سے نا نہیں سمجھا جو خرچ کرے گا مانگیں گے اسی سے نا کہتے بلی سے مانگنا شرک ہے ابے میں نے کہا جو قرآن کہتا ہے خرچ کرتا ہے تو روک ان کو نا ابے جب خرچ وہ خدا کے رزق کو کریں گے تو خدا سے لینا ہے تو خرچ کرنے کی ڈیوٹی بانٹنے کی ڈیوٹی ان کی ہے تو جب بانٹنا شرک نہیں تو ابے لینا کیوں شرک ہوگا نہیں سمجھیا جب بانٹنا شرک نہیں ہے تو لینا شرک ہوگا اب آخری دو چار جملے سنیے اور میں گفتگو ختم کرتا ہوں توجہ سنیے یہ دنیا عالم اسباب ہے کیا ہے یہ تو بچہ بھی جانتا نا عالم اسباب عالم بولو عالم اب یہ اسباب جو ہے یہ سبب کی جمع ہے کس کی جمع ہے سبب واسطے کو کہتے ہیں کس کو کہتے ہیں اب ملا گلے پہ زور لگا دیجیے کوئی واسطہ نہیں کوئی وسیلہ نہیں کوئی ذریعہ نہیں میں نے کہا جی یہ جو دنیا یہ کیا ہے کہنے کا عالم اسباب تو میں نے کہا خوش شرم کرے غور کرے میری تقریر پر ابے جب کوئی واسطہ ہی نہیں ہے تو یہ سبب عالم اسباب کیسے بن گیا جب یہ دنیا اگر ہر چیز ڈائریکٹ ہی ملنی تھی تو اسے عالم مباشر کہا جاتا اسے عالم اسباب کیوں کہا گیا عالم اسباب اس لیے کہا گیا کہ ڈائریکٹ کا کوئی چکر نہیں ڈائریکٹ کا کہنے کا رب مجبور ہے میں نے کہا ہر بات الٹی کرے گا میں نے کہا رب مجبور نہیں مجبور ہمیں وہ دینے پر قادر ہم لینے پر قادر نہیں وہ دینے پر قادر بولیے ہم لینے پر قادر نہیں وہ دینے پر قادر اور ہم لینے پر قادر نہیں ہے اس لیے اس نے واسطے اور اسباب رکھے ہیں بارش ہمارے لیے نفع کی چیز ہے لیکن اس کو پانی اور بارش کی صورت میں تبدیل کر دیا گیا صحت ہمارے نفع کی چیز ہے لیکن اس کو دوائی کے سبب میں بدل دیا گیا اب یہی حضرت شاہ ولی اللہ حضرت پیر مہدی شاہ صاحب سے پوچھا گیا دیکھو انہوں نے قرآن کو سمجھایا یہی بات حضرت سیدنا پیر مہدی شاہ صاحب سے پوچھی گئی اعلیٰ کلمۃ اللہ کے اندر پوچھا گیا حضور آپ ولیوں سے مدد مانگتے ہیں پیر صاحب سے آپ ولیوں سے مدد مانگتے ہیں پیر صاحب نے فرمایا پگلے جو مدد میں ولی سے مانگتا وہ خدا سے نہیں مانگتا جملہ سن رہے ہیں پیر مہدی شاہ صاحب کہتے ہیں جو مدد میں اللہ سے مانگتا ہوں ولی سے نہیں مانگتا اور جو ولی سے مانگتا ہوں اللہ سے نہیں مانگتا وہ چکرا گیا یہ کیسی بات فرمایا یہی تو علم ہوتا ہے جس سے بابی واقف نہیں اگر یہ واقف ہو جائے تو توبہ کرنے سے نظریے سے قرآن فرق کر رہا ہے نا کہ ایک تھک بھکاری ہے اور ایک بادشاہ ہے قرآن نے خود ثابت کیا کہ سب ایک جیسے بولو ایک جیسے بولو ایک جیسے میں نے کہا تمہارے وہاں کوئی رشتوں کی تمیز ہے ماں کی بیٹی کی بیوی کی تمیزیں ہیں تمیزیں ہوتی ہیں کہنے لگے یہ کیسے بات کر رہا ہے میں نے کہا باپ کی ٹھکی چمار کی ڈھیڑ کی کوئی فرق ہوتا ہے تمہارے اندر یہ سبے جیسے ہوتے ہیں کہنے لگے یہ فرق ہوتا ہے میں نے کہا تم تو کہتے سبے جیسے ہوتے ہیں تم تو کہتے کہ سبے جیسے ہوتے ہیں یہی بات تو میں نے تمہیں سمجھانی تھی کہ سبے جیسے بولو سبے جیسے سبے جیسے نہیں ہوتے اب ایک جیسے ٹماٹر نہیں ہوتے ایک جیسے مالٹے نہیں ہوتے ایک نسل کے کیلے نہیں ہوتے یہاں پر تو خود اللہ نے نسلیں مختلف رکھی ہیں موسموں کو مختلف رکھا ہے اب یہ عالم افتراق ہے کہ ہر چیز ایک جیسی نہیں تو جب ہر چیز ایک جیسی نہیں تو ولی بت جیسا کیسے ہوگا معاذ اللہ یہ بت ولی جیسا کیسے ہوگا سمجھ رہے میری بات اور اس پر ایک جملہ ذرا یہاں پر سنیے جو شاہ صاحب کہہ گئے پھر یہ حدیث پاک کا میں ترجمہ کر دوں آپ کے سامنے تو موضوع بالکل واضح ہو جائے گا شاہ صاحب سے ایک ہندو برہمن نے سوال کیا اور سوال کر کے وہ پوچھتا ہے حضرت ایک سوال ہے جس طرح وہ عیسائی نے ہندوؤں سے پوچھا نا عیسائی نے جو نجدیوں سے پوچھا بھی میں نے بات کی آپ کے سامنے تو پوچھتا ہے برہمن سوال کرتا ہے شاہ صاحب سے کیونکہ شاہ صاحب اس وقت مسلمانوں کا مسلم مقتدا ہے سمجھ رہے میری بات آپ وہ سمجھ رہے ہو تو زندوں کی طرح مجھے رسپانس دو اب ذرا توجہ رکھو اس بات پر شاہ صاحب سے پوچھتا ہے برہمن ہندو انتہائی متاثر یہ سوال آج تک میں چیلنج کرتا ہوں کسی مسلمان نے نہیں کیا پرانے فتاوے اٹھا لیں یہ سوال اگر بار اس طریقے پر ہوا ہے تو اس برہمن کے بعد ہوا ہے
ब्राह्मण, मैंने एक जगह तकरीर की कराची में, तो मिर्ची लगी है, क्या ब्राह्मण कह दिया, ब्राह्मण कह दिया। मैंने कहा ब्राह्मण ना हो तो फिर बता दो। और ये फूफा, ये टीटी मिट्टी, मैंने कहा इधरों के काम होते, मर्दों के नहीं होते। मर्दों का काम होता है इनसे बात करो। बोलो मर्दों का क्या काम होता है? इल्म से बात। तुम्हारे पूरे दरवाजे खुले, पहले उसको बंद करो। ये टीटी शीटी वो करता है जो जो हार जाता है। सुन्नी हारा नहीं है, सुन्नी हारा नहीं, इसलिए तुम्हारे मुकाबले में आस्तीन चढ़ाकर बात करता है। हारा, बोलो सुभान अल्लाह, हारा नहीं है, इसलिए कि छत्ते नहीं देखे जाते। हुसैन 72 थे, सामने 40,000 थे। इधर कुछ नहीं था, उधर सब कुछ था, लेकिन जाहिरी कुछ नहीं था, बाहरी सब कुछ था। इसलिए कि इल्म और कुरान इधर था, उधर डंडे सोटे तलवार कलाशन सब होगा, लेकिन दीन नहीं था। बोलो दीन। हमारे लोगों को बीमारी हो गई, हमारे इज्तिमा थे, हमारे इज्तिमा में इस दफा 35,50,000 हमारे लोगों ने कहा नहीं, हमारे वहां 40,000। उन्होंने अंदर कहा जी हमारे वहां 40,000, उन्होंने 42,000। मैंने इनसे पूछा ये कसरत की जंग है क्यों, जब कसरत और किल्लत मियार ही नहीं है। जब कसरत और किल्लत बोलिए, ये भी जरा ध्यान बना, अक्सरियत किसकी है पाकिस्तान में? और मैंने कहा ये मर्द से जान छुड़ा लिया, ये कौन कंफ्यूजन तुम्हारे अंदर डालता है? अक्सरियत किसकी है, अक्सरियत किसकी है? और मैंने कहा कयामत के दिन एक ही रह जाएगा सुन्नी। ये जामे तिर्मिजी की हदीस है, जामे तिर्मिजी की हदीस है, एक बंदा रह जाएगा उसके मुकाबले में 10 करोड़ खड़े होंगे। और हुजूर फरमाते हैं जब एक होगा लेकिन कयामत नहीं आएगी, क्यों या रसूल अल्लाह? फरमाया एक भी अल्लाह का नाम लेने वाला होगा कयामत नहीं आएगी। अब हुजूर कहते हैं एक भी होगा कयामत नहीं आएगी। दूसरी जगह फरमाते मेरी उम्मत का बड़ा गुरु हमेशा मौजूद होगा। अब ये दोनों हदीसों में तदबीर कैसे हो? एक दफा फरमाया कि मेरे हर बार में एक बड़ा गुरु होगा जिसकी इत्तबा करनी है, और ये हदीस में आया कि एक बंदा कयामत के करीब अगर अल्लाह अल्लाह करने वाला होगा तो कयामत नहीं आएगी। मुझे ये बात क्यों समझ में आई, और यकीन मैंने उस्ताद से तस्दीक कराई कि मेरा फहम और विज्ञान ये कहता है यूं है कि वो होगा एक। और ये जो कसरत की बात की गई ना, बड़ी जमात बड़ी जमात, तो बड़ी जमात को प्रेजेंट में नहीं देखेंगे, पास में देखेंगे, हमेशा माजी में देखेंगे। कब देखेंगे? माजी में देखेंगे, हाल में नहीं। सुन्नी बड़ी जमात है, इसलिए जितने वली गुंबद वाले वो हमारे हैं। जब भी इस्लाम का तारुफ होगा, मुसलमानों का तारुफ होगा, तो इस्लाम हमेशा औलिया के नाम से पहचाना जाएगा। और अल्हम्दुलिल्लाह चाहे वो कादरी हो, चिश्ती हो, नक्शबंदी हो, सहरावर्दी हो, जितने भी सलासल हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी है। तो पता चला शरीयत हमारी है, इसलिए कि सवाद आजम माजी में देखा जाएगा, सवाद आजम इसमें देखा जाएगा। इसलिए तो आप इधर सिरात अल-मदीना अनंत आले, सिरात अल-मदीना अनंत आले। और ये जो कहा गया ना कि एक आदमी भी रह गया तो कयामत नहीं आएगी, तो एक आदमी सवाद आजम कैसे? मैंने कहा जी एक आदमी सवाद आजम यू के फर्जी तौर पर तो वो एक है, तर्जुमानी में पूरी जमात है, तर्जुमानी में पूरी जमात है, तो वो तन्हा होकर भी सवाद आजम है कि है एक तर्जुमान पूरी जमात। तो लिहाजा बंदे नहीं छांटी करोगे, उसके जमात में कितने गए, 1, 2, 3, 4, 5 8 नौ, ये नहीं देखो। करबला में फैसला हो गया 40,000 सामने 72 इधर, हक पर कौन था? 72 या 40,000 जागो जागो, और कोई मैंने 4-5 तकलीफें कर दी है, जागो। हक पर कौन है, 72 है या 40,000? अबे तादाद तो 40,000 की ज्यादा है, तुमने तो रोशो पकड़ लिया, कौन ज्यादा कौन अक्सरियत में, कौन ज्यादा कौन अक्सरियत में, कौन ज्यादा कौन अक्सरियत में। इसके पीछे ना रखो, ये देखो कि कौन है जिसकी डोर गुंबदे खजरा से जुड़ी है, कौन नस्ली हलाली है, किसके शजरे मुत्तफिक है, कौन अपने बुजुर्गों के नजरिए पर है, कौन सवाद आजम के नजरिए पर है। अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी है, क्यों? इसलिए कि सुन्नी डंके की चोट पर अपने बुजुर्गों का नाम लेता है, वो नाम नहीं ले सकते। हमारे जो सुन्नी जमात सलामी, जब ये किसी को दावत देती है तो अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह, और तबलीगी जब दावत देगा आप कुछ नहीं पढ़िए, आप या रसूल अल्लाह पढ़िए, आप या गौस पढ़िए, बस चलिए हमारे चलिए। अबे ये ठीक है या गौस कहना ठीक है? हाँ हाँ सब ठीक है, सब ठीक है। अबे तो तुझे तो कभी कहते हुए नहीं सुना, बस ये भी ठीक है, हम किसी के खिलाफ नहीं है। मैंने कहा झूठ ना बोलो, तुम्हारे साथ जो जाता है वो फातहा करना क्यों छोड़ देता,
तुम्हारे साथ जो जाता है वो पीर को क्यों छोड़ देता है? तुम्हारे साथ जो जाता है वो मजारों से भी भाग जाता है। तुम्हारे साथ जो जाता है वो यार सुनता कहना क्यों छोड़ देता है? ओ मुनाफिकों दज्जालो, तुम छुप कर बोलते हो, सुन्नी इसका बरबला इशारा करता है। इसलिए कि तकिया अहले सुन्नत में नहीं है, अहले सुन्नत में अजीमत है और एलान। लोग कहते हैं तबलीगी किसी के खिलाफ नहीं, मैंने तो फातिहा क्यों छोड़ देता? कभी गौर किया जाएगा चाराने का रुमाल इतना से सर पर बांध कराएगा, यानी इतना सुरमाल पगड़ी भी देखो इतना सुरमाल, और फिर वादा करेगा ये आराम ये आराम ये आराम। अबे तू तो इस्तिंजा नहीं जानता था, तीन दिन में तो ये सब पता चल गया कौन आराम है और कौन सा सही है। समझ रहे मेरी बात? आप समझ रहे हो? सुनो जरा गौर से सुनो, हक सुनो, कबूल करो, दिल में बिठाओ, नजरिया बनाओ, पुख्ता नजरिया बनाओ, अपनों को पहचानो, अपनों को पहचानो, गौर से देखो इन्हें, जुड़ जाओ, ताकि मैदान मैशर में ढूंढने में परेशानी ना हो फिर तुम्हें। हाँ याद रखना, गौर से देख लो, परेशानी ना हो। सुन्नी वो है जो अकीदा नहीं छुपाता क्योंकि एतमाद है। क्या है बोलिए, क्या है बोलिए? एतमाद है, अकीदा बोलिए, अकीदा नहीं छुपाता, इसलिए कि अकीदा छुपाने की चीज नहीं होती। तो तादाद में नहीं पढ़ना, ये कंफ्यूजन जरा दूर करें। यास्तानों की तरफ से पैगाम दे रहा हूं, कौन अक्सरियत, कौन अक्सरियत, कौन अक्सरियत? मैंने कहा अक्सरियत करबला वालों की, बोलो सुभान अल्लाह, अक्सरियत बदर वालों की, अक्सरियत अहद वालों की, अक्सरियत खंदक वालों की, अक्सरियत तबूक वालों की। सामने चार चार लाख खड़े हैं, यहाँ तीस तीस हजार है, सामने हजार है, यहाँ 313 है, वहां 40,000 है, यहाँ 72 है, ये तो आजमाइश है। खुदा खुदा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस कायनात को दारुल इम्तिहान बनाया है। ये जो मुर्शिद आराम फरमा रहे हैं, ये जो मुर्शिदान गिरामी बैठे हैं, इनको आम लिबासों में खुदा ने रखा क्यों? तुम्हें घुल मिलने की ये आदतें क्यों इनमें रखी? इसलिए कि तुम्हें आजमाया जाए, तुम्हें ये भी सुनिए, तुम्हें आजमाया जाए। अगर वली अपने बुर्राक पर उड़ रहा हो तो फिर तो हर एक बंदा कबूल करेगा। हैं वली जनाब हर वो काम करके दिखा दे बजाहिर तुम्हारे लिए जो तुम चाहते हो, तो फिर तो सारे काम हो जाने लगेंगे। लेकिन अल्लाह फरमाता नहीं, ये दारुल इम्तिहान है, तुम अपनी जरूरत से उसको नहीं देखोगे, तुम मेरी निस्बत से देखोगे। यार पीर साहब आपसे मैं 100 दफा तालीम ले गया, मेरा काम ही नहीं हुआ। फरमा नहीं, औलिया को ऐसा नहीं देखते, औलिया को बोलिए, औलिया को एक तो यह तावीज और होता है, पीर और होता है, ये भी सुन लो, ये तावीज बेचने वाले भी पीर बन जाते हैं। अब अगर कोई आलिम साहिब ने सब देखे, डॉक्टर साहब किबला ऐसे फाजिल वालिद के शहजादे हैं जिन्होंने इल्म जाहिर और बातिन दोनों हासिल किया, तो आस्तानों की जीनत वो बनते हैं जिन्हें तफक्को और तसव्वुफ दोनों हासिल होता है। ठीक है, चार दिन जनाब दाढ़ी रखकर हुए तावीज देना शुरू कर दिया। आलिम अगर हक भी बता रहा हो, आलिम अगर हक भी बता रहा हो तो पता चला कि उसने 100 मुरीद कर लिए। किस चक्कर में जी, काजी जादू उतारता है, ये करता है, वो करता है। मैंने कहा शुक्र करो यहां पर कराची में कोई हिंदू नहीं आया, अगर वो हिंदू आ जाता तो फिर हमारे अकीदे के लिए और इंतजार मिल जाता, क्योंकि जनाब वो तो जनाब ऐसे चमत्कार दिखाता फिर क्या हो जाता। तो खुदा के वास्ते ये दारुल इम्तिहान है, अल्लाह वालों को अपनी जरूरत पर क्यास ना करो, जो निस्बत खुदा ने दी है उसको देखो। देखो इबलीस ने क्या किया था, इबलीस ने हजरत आदम को अपने कद में देखा था, अच्छा इनका कद कितना, मेरा कद कितना, जिब्रील ने कद नहीं देखा, सर पर ताज देखा। उन्होंने कहा भाई मैं जाहिर से नहीं देखूंगा, मैं निस्बत से देखूंगा। इनको जाहिर से ना देखो, इनको निस्बतों से देखो, इनको निस्बतों से देखो, क्योंकि दारुल इम्तिहान है। एक शख्स मिला सफा मरवा पर, भटक रहा है इधर उधर, और हमने कहा तुम परेशान है, सफा मरवा पर। मैंने कहा ये सब बाग रही, ये सफा मरवा तो और क्या है, ये सफा ये मरवा है, ये सफा ये मरवा है। कहने लगा ये सफा, तो मैंने कहा तू क्या समझा था, तू को क्या जहाज में बैठकर आया सफर के पानी पर, क्या समझा था? कह लगा नहीं नहीं कंफ्यूजन ये है, कंफ्यूजन ये है कि कुरान ने कहा इन सफा वल मरवा मिन शाइल्लाह, सफा की पहाड़ी अल्लाह कहता मेरी निशानी, मरवा की पहाड़ी मेरी निशानी। तो मैंने कहा हां तो आप इसमें क्या आगे? कह लगा अल्लाह की निशानी इतना सा टीला, सफा का छोटा सा टीला है ना, नहीं समझा? और मुंह तो हिलाओ, नहीं समझे? सफा की पहाड़ी, मैं तकरीर नहीं कर रहा, अकीदा मुंतकिल कर रहा हूं, मैं इस मिजाज का आदमी नहीं, मैं बेजार हूं तकरीरों से, खुदा की कसम बेजार हूं। हम तो अकीदा मुंतकिल करना जा रहे हैं, हमारे घर में आग लगी है, हम शोर शराबा करके अपने लोगों को नहीं जलाएंगे।
लोग कहते हैं शाह साहब हालात ऐसे नहीं है मसलियत से काम ले। मैंने कहा वफा भी कोई चीज होती है, हर चीज मसलियत नहीं होती है, वफा भी कोई चीज होती है। हमें पता है नुकसान खुदा ना करे क्या होता है, हमें पता है क्या नहीं, रोजाना हम झेलते मोबाइल पर, लेकिन कहने का मकसद है वफा भी कुछ होती है। मरना तो बेगैरत को भी है, बेहिस को भी है, 100 साल वाले को भी है, लेकिन मरे वो जो कब्र से उठकर इनको जवाब दे सके, इनको मुंह दिखा सके। मसलियत हम भी जानते हैं, इतना इल्म हमारे पास भी है, खबरें हम भी देखते हैं, तबसरे कामरान खान के हम भी सुनते हैं, कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन हर चीज तबसरा नहीं होता, वफा भी कोई चीज होती है। बोलो वफा, वफा वफा तो जिंदा दिल लोगों के साथ बैठा करो, तुम्हारे दिलों पर और मेरे दिल पर जो ये जो चर्बी चढ़ गई है ना हमारे दिलों के ऊपर कि महंगाई इतनी हो रही है, दहशत गर्दी है, तो हमने कहा पूरी जिंदगी रहना क्या, हमेशा रहना है दुनिया में कि महंगाई करोना रो रहे हो, ये महंगाई सानवी है, पहले देखो इनके नक्शे कदम पर कब आएंगे। असल चीज ये है, मोमिन का पहला नजरिया अकीदा होता है। इतने तबसरे ना सुनो मईशत के कि तुम्हारे अकीदे बिल्कुल बेकार हो जाए, खुदा ना करे। खाने को खाने की जगह पर रखो, ईमान को ईमान की जगह पर रखो, तो अपने अंदर बेहिसी पैदा ना करो, वफा पैदा करो, वफा। और वफा वो है कि हजार मसाइल हो मगर ज़बा हो दिल की रफीक, अजल से रहा है ये कलंदरों का तरीका, समझ रहे, वफा। मैंने कहा ये क्या परेशानी तुझे ससा मरवा के बारे में, कहने का अल्लाह कहता अल्लाह कहता अल्लाह की निशानी होती, तो मैंने कहा क्यों, केटू का पहाड़ होना चाहिए, हिमालय होना चाहिए था, मैंने कहा होना तो हिमालय जैसे चाहिए था, क्यों, मैंने कहा जिसको दिल के देखकर दिल डर जाता हो, हाँ अल्लाह जल्ल जलालहू अल्लाह रब्बुल आलमीन की निशानी है। मैंने कहा अल्लाह ने नहीं रखी, अल्लाह ने इसी किले को रखा है कि मांग लो, क्यों, मैंने कहा यही तो आजमाइश, अल्लाह अगर इसको बड़ा बना देता तो सब मानते, अल्लाह ने इसको छोटा बनाया इसलिए, आम तरीके पर रखा इसलिए ताकि आजमाइश हो जाए कि कौन इसके जाहिर को देखता है, कौन इसकी निस्बत को देखता है। बोलो सुभान अल्लाह, कौन इसके, तो वलियों को आम रिवाज में चलने में खुदा ने रखा इसलिए है, इल्ला ये कि जो करामत का ज़ुहूर फरमाया ला ला रखा इसलिए मेरे और आपके इम्तिहान के लिए, और बता दिया गया इनको जरूरत से नहीं पहचानना है, इनको जाहिर से नहीं पहचानना है, इनके सरों पर जो ताज है ना उससे पहचानना है, इनकी जो निस्बतें हैं ना, बोलिए सुभान अल्लाह, ये जो निस्बतें हैं ना उससे पहचानना है। तो ब्रह्मन कहता है शाह साहब से कि शाह साहब कहना जी हाँ बोल, कह लगा आप हमें मुशरिक कहते हैं, तो कहा इसमें कोई छुपी हुई बात है, अब ब्रह्मन मुशरिक नहीं होगा तो फिर कौन मुशरिक होगा, कह लगा हम मुशरिक क्यों हैं, सुनिए फताबाजी जी हम मुशरिक क्यों हैं, और ये जवाब मैं कहता हूं इनके धर्मशालों में ले जाओ, दे दिए तो सैयद का बेटा नहीं, इनसे पूछो जवाब दो इसका, जवाब लाओ, मजारों पर धमाका करने वाले शैतानों जवाब लाओ, गुंबदों के दुश्मनों जवाब लाओ, वलियों की चादरों को आग लगाने वाले जवाब लाओ। कहने लगे अपने आप को बचाते क्यों नहीं, मैंने कहा बाबरी मस्जिद तो खुदा का घर था, कहने दाता नहीं, मैंने कहा हमेशा तुम ब्राह्मणों की औलाद हो, तुम जाहिर को देखते हो, वरना आप कहते कहते जी काबे में अल्लाह की मर्जी के बगैर कोई नहीं आ सकता, मैंने कहा मरवान भी नकम आया था, ये मुस्लिम बुखारी है, मरवान भी हकम मस्जिद नबवी में खुतबा देता था, हजरत आयशा को गालियां भी देता था, इमाम हसन को गालियां भी देता था, तो हमें ना समझा ओ खतीब आए हैं मस्जिद नबवी के, मैंने कहा मरवान भी रकम भी खतीब था, हज्जाज भी खुतबा दिया करता था, हज्जाज भी, तो मैंने कहा हमको ना सिखाओ, ये उसको सिखाओ जो जानता नहीं होगा, हम मिंबरों पर बैठने वाले को नहीं देखते, जिससे निस्बत है मिंबर की हम उसको देखते हैं। कहते जी काबे में तो अल्लाह की मर्जी के बगैर कोई नहीं आ सकता, ये तो खुदा का क़िबला है, मैंने कहा बैतुल मुकद्दस तेरे चचा का क़िबला था, वो भी तो खुदा का क़िबला है ना, वो आज किसके पास है, यहूदियों के पास है, तो यहूदी अकबर हो गए, नहीं समझे, बोलो सुभान अल्लाह, यहूदी अकबर हो गए, यहूदी अकबर हो गए, काजी अपने मजारों को नहीं बचा सके, मैंने कहा क़िबला वो किसके पास है, कब्जे में है कि नहीं, कोई कहे कोई जाहिल ये कहे भाई नहीं तुम्हारी तकलीफ, तुम्हारी इनके पास बंदा प्रोसेसिंग होता है, जब इनके पास जाता तो अगले मरहले में वली हो जाता, फिर वो परवेजी हो जाता, फिर वो कादी नहीं होता, फिर कहता है मजहबी को छोड़ो भाई, फिर वो बिल्कुल फारिग होता है, क्यों, इसलिए कि तुम्हारी तबलीग अदालत की नहीं है, तुम बात जाहिरी करते हो, लॉजिक से करते हो, और वो चीज जब उसको दूसरे में नजर आती तो कन्वर्ट हो जाता, सुन्नी बुनियादों पर करता है, सुन्नी
वो कहते कि अगर बली में ताकत होती तो मजार बचा लेता। एक मुल्ला ने सुना, उन्होंने कहा भाई मैं इस्लाम छोड़ रहा हूँ माशाल्लाह। क्यों छोड़ रहा भाई, तूने तो बड़े चिल्ले लगाए। उसने कहा तुमने कायदा बता दिया कि वली में ताकत होती तो गुंबद बचा लेता, खुदा में ताकत होती तो बाबरी मस्जिद बचा लेता, खुदा में ताकत होती तो पहला क़िबला बचा लेगा। उस वक्त एक सुन्नी आया, उसने कहा शेख साहब से मुरीद हो जा और तुझे बता दे ये आलम इसबाब है या आजमाइश हुआ करती है, ये आलम इसबाब है और बोलिए ये आजमाइश हुआ करती है ताकि तुम्हें आजमाया जाए। और ये तो दारुल अमल है, इसमें क्या जजा चाह रहा है? जजा तो कयामत के दिन होगी और तू देखेगा कि जो मजार वाले थे उनकी अजमतें क्या। और जिनको जितनी इम्तिहान में रखा गया वो उतने बड़े रुतबे पाए। सैयद शोदा के घुटने तक कफन था, पांव में कफन नहीं था। और घसीट के पांव में कफन लाया जाता तो सर खुला रहता, लेकिन उनकी इज्जत का कोई मुकाबला कर सकता है? उनको ये रखा क्यों गया? मेरी और आपकी आजमाइश के लिए। मैं एक दफा सैयद शोदा का मजाक कर गया तो मुझ पर एक कैफियत तारी हुई। मैंने कहा यहां गुंबद क्यों नहीं है? हैं? ये तो गुंबदों की निस्बतें इनके कदमों से चली है, यहां गुंबद क्यों नहीं? करम हुआ वसी आजम का मुझ पर, मुझे जवाब मिल गया कि अबे इमारतों में अगर कदर होती ना तो सबनी के पास होती, इमारतों में अगर कदर होती तो सबनी के पास होती। गाड़ी बंगला और ठोस ठोस अगर ये कदर की चीज होती तो आज सैयद शोदा का मदार ताजमहल से बड़ा बना होता। लेकिन पता चला कदर इस चीज का नाम नहीं है, कदर उसका है जो बादशाह आराम कर रहा। जो बादशाह ये गुंबद इसलिए नहीं कि साहिब मजार को फजीलत मिले, ये गुंबद हमारे लिए, ये उनके लिए नहीं है। नहीं समझे आप? ये शरीर सूर है, ये गुंबद औलिया के लिए नहीं है कि उनकी कब्र पर साया हो। उनको क्या जरूरत है जब फरिश्ते साया करें? थानवी ने खुद लिखा, तारिक तैयब देवबंदी ने लिखा कि थानवी साहब का दांत खराब हो गया था, तो दांत खराब हुआ बनवाने आ गए दांत को जनाब लाहौर, दाता साहब का गुंबद देखा पहुंच गए, मुराकबा किया, वो जो खुद रसूल के लिए नहीं मानता अपने लिए मान गया। तारिक तैयब लिखता है कदीम कुतुबखाने से शफी किताब लिखता है थानवी साहब ने मुराकबा किया, मुराकबा कहकर उठे थे पसीने पसीने थे। ये कौन है? ये सैयद अली हजवेरी है। वाह वाह क्या मर्तबा है, मैंने देखा ये बादशाहों की तरह टेक लगाए हैं और फरिश्ते हाथ बांधे। मैंने कहा अब तो मान, अब तो तलखीन करो, ये मजारों पर फटने वाले जहन्नमी तुम्हारे पैदा करता है। बताओ इनको कि ये अजीम हस्तियां हैं कि फरिश्ते इनके आगे झुकते हैं। कहा फरिश्ते झुकते हैं? ये तो आपने अजीब बात कर दी, फरिश्ता तो इंसान से अफजल होता है। मैंने कहा तुम्हें अकीदा नहीं सीखा इसलिए कैसे समझ रहा है? अबे जिस फरिश्ते की तू बात कर रहा है ना, वो तो इनके मजारों में इनके पांव को साफ कर रहे होंगे, इनके जुल्फे सवार रहे होंगे, इसलिए कि चार रसूल हैं फरिश्तों में, वो औलिया से अफजल है और उनसे मुस्तफा अफजल है। चार रसूल फरिश्तों से मुस्तफा अफजल और वो औलिया से अफजल, इन चार के अलावा जितने उन सबसे मेरे वो आजम अफजल। ये मसला शरा कायद में तय हो गया है, ये अल्लामा तफ़सज़ानी ने शरा कायद में बोलिए, ये शरा कायद में तय कर दिया है, इसलिए कि फरिश्ता अफजल है, फरिश्ते अफजल है या अंबिया अफजल है, ये तय हो चुका है। फरिश्तों को अफजल कहने वाला मुतज़िला है, अहले सुन्नत वो है जो चार रसूलों पर जिब्रील मीकाईल इस्राफील इज़राइल इन पर हुजूर को फजीलत देते हैं अहले सुन्नत, और इन चारों को वलियों से बड़ा कहते हैं, और इनके अलावा जो फरिश्ते उन पर जो बादशाही है मेरे गौस। और मां के पेट में जो फरिश्ता लिखता है ना, मां के पेट में जो फरिश्ता तकदीर लिखता है ना, बुखारी के अंदर किताबुल इल्म में मौजूद है बच्चे, मां के बतन में सदफ में जब नुतफा रुक जाता है तो फरिश्ता आता है और सब लिख देता है, कब पैदा होगा, कितना खाएगा, कितने बच्चे होंगे, कब मरेगा। ये कहते कब मरेगा, अल्लाह के सिवा कोई नहीं जानता। मैंने कहा बुखारी का तर्जुमा क्या करते हो जब इस हदीस पे पहुंचते हो? कि फरिश्ता खुद लिख देता है, अल्लाह के बताए से बोलिए फरिश्ता लिख देता है। और मैं कहता हूं इस फरिश्ते से बड़ा रुतबा सिद्दीक अकबर का, इस फरिश्ते से बड़ा रुतबा फारूक आजम का है। मैं पूछता मुझे बताइए, जिसे मां के पेट में तकदीर लिखने के लिए भेजा गया वो रसूल फरिश्ता नहीं था, उन रसूलों का नाइबीन था और हजरत सिद्दीक अकबर मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाइबीन है। तो जब इजराइल के नाइब को तकदीर का पता है तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के नाइब फारूक आजम अली को तकदीर का पता नहीं होगा। समझ रहे मेरी बात? आप समझ रहे? तो ब्राह्मण कहने लगा, अरे वक्त ज्यादा हो गया यार, सुनो, ब्राह्मण कहने लगा शाह साहब हम मुशरिक हैं। शाह साहब ने कहा इसके लिए कोई बयान छुपाने पड़ेंगे, तो मुशरिक के बाजे बाजे मिसाल है, अब देखो उसको मिर्ची क्या लेने।
कहने लगा आप हमें मुशरिक कहते हैं, तो भाई तुम मुशरिक है तो मुशरिक क्या कहेंगे और क्या कहेंगे? कहा नहीं नहीं, अगर हम मुशरिक तो फिर आप भी मुशरिक। शाह साहब उसने क्या कहा, अगर हम मुशरिक तो आप भी मुशरिक। शाह साहब ने फरमाया अच्छा हमारा शिर्क क्या है? कहा आपका शिर्क हमारी शिर्क की तरह है। कहा क्या? कहा हम मूर्तियों के पास जाते हैं, आप मजारों के पास जाते हैं। ये मेरी किताब मेरी तकरीर रिकॉर्ड हो रही है, फतावा अज़ीज़ी उठाकर देखिए। और ये मसले हल हो चुके हैं, और नजदियों बैठो और पुराने अकाइद पर आओ और बात दुरुस्त करो और खत्म करो इस चक्कर को, ये मसले हल हो चुके हैं। शाह साहब जो जवाब देंगे पीर साहब भी मानेंगे, मैं भी मानूंगा। और सुनिए, शाह साहब को हिंदू ब्राह्मण कहता है, शाह अब्दुल अजीज साहब आप भी मुशरिक माजल्ला और मैं भी। शाह साहब ने फरमाया मेरा शिर्क क्या है? कहा आपका शिर्क मेरे शिर्क की तरह है। कहा वो कैसे? इस तरह ये तकरीर करते हैं ना कि पीर साहब और ये मुजफ्फर शाह मुशरिक है, इनको मारना जायज है इसलिए कि इनका शिर्क काफिरों के शिर्क की तरह है। मैंने कहा ये फिक्र तो इनके जहन में नहीं आई, लेकिन ब्राह्मण की फिक्र थी। ये फिक्र किसकी थी बोलिए? ब्राह्मण की फिक्र थी। ये हवाला जरा गौर से सुनो, इसको आखिर में रखा इसलिए कि ये अगर हम अपने आप को बेच भी देना तो उससे ज्यादा कीमती हवाला है, अगर हमारी गैरत और हम ये जिंदा हो। गौर सुनिए, वो कहता है शाह साहब आपका शिर्क और मेरा शिर्क एक ही है। पूछा कैसे? कहा हमारे शिर्क क्या है? हमारे शिर्क की वजह ये मूर्तियों के पास जाते हैं ना। कहा तो कहा मजारों के पास जाते हो। अब देखो मूर्ति और मजार को एक समझने वाला कौन? ब्राह्मण। कौन बोलो? बोलो ना जोर से, बोलो जोर से बे। ब्राह्मण मूर्ति को और मजार को एक समझने वाला ब्राह्मण। शासन ने कहा यही बोलेगा या कुछ बोलेगा? ये भी बोलूंगा। सिर्फ हम मजारों के पास चले गए तुम शिर्क हो गए? ये ब्राह्मण था तो देवबंद का मुफ्ती नहीं था, उसको तो फिक्र बाद में मिली है। ये ब्राह्मण फतवे दे रहा है। शाह साहब ब्राह्मण कह रहा है आपका शिर्क ये है कि आप मजारों पर जाते हो, समझ रहे हो मेरी बात? अगर हमारा शिर्क ये है कि हम मूर्तियों के पास जाते हैं, मंदिर में जाते हैं, तो आप मजार पर जाते हो। शाह साहब ने कहा अजीब बात है, हमारा घुटना फूट गया, ये कहां से शिर्क हो गया? कहा आगे भी कुछ कहना है? हां। कहा क्या? आपके शिर्क की एक दूसरी वजह यह है कि हम मूर्तियों से शफात मांगते हैं, तुम मजारों से शफात मांगते हो। मांगते कि नहीं मांगते? मांगते। मजार पर जाते कि नहीं जाते? जाते। ये तो शिर्क है। अब उसने सवाल किया, अब शाह साहब जो जवाब दें वो भी माने और मैं भी माने, क्योंकि अकीदा ठीक होता है तो बंदा इमाम बनता है। बोलो सवाल। अकीदा ठीक होता है तो बंदा जन्नती होता है, ठीक है? शाह साहब क्या कहते हैं? शाह साहब कहते हैं ब्राह्मण तू जाहिल है, मजार पर जाने की हमारी नीयत और तेरा मूर्तियों के पास जाने की नीयत और, उससे खुदा ने मना किया इसकी इजाजत दी। सुनिए आगे दूसरी वजह, फरमाते तू मूर्तियों से शफात मांगता है तू जाहिल है, जबकि तू मूर्ति ही को खुदा कहता है तो सिफारिशी कैसा? जब तूने उसी को खुदा कह दिया तो सिफारिशी कैसा? और खुदा ने उसको सिफारिशी बनाया नहीं। कहते हैं कि हम अगर मजारों पर जाएं उनको सिफारिशी कहे तो वो अल्लाह के महबूब है, वो सिफारिशी है और वो खुदा नहीं है, वो खुदा के बारे में जरिया। तो ये मसले तय हो चुके हैं। अब मजार और मूर्ति को एक समझने वाला कौन? बोलो मिलकर, बोलो मिलकर। जोर से नहीं बोलोगे फिर एक घंटा और बिठाऊंगा मैं तुमको। मूर्ति और मजार को एक समझने वाला कौन और अलग अलग करने वाले कौन? शाह साहब, शाह अब्दुलजीज साहब। कौन बोलिए? क्योंकि शाह साहब कुरान के कारी और मुफस्सिर थे, वो सूरह नहल की आयत के आलिम थे, जो मैंने पढ़ी आपके सामने, सूरह नहल की आयत के आलिम थे। वो चाहते अगर वो वहाबी अकीदे के होते तो वो ब्राह्मण की बात को अडॉप्ट करते, लेकिन नहीं, उनका अकीदा वही था जो सवाब आजम का था। शाह साहब ने फरमाया सुनो हम अगर मजारों पर जाएं तो जायज ही है, उनसे सिफारिशी उनको बनाए तो ये भी जायज है, तू करे तो शर्क हम करें तो तौहीद। तो मजारों पर जाना और औलिया को सिफारिशी बनाना, शाह साहब ने इसको तौहीद करार दिया है। क्या करार दिया बोलिए? क्या करार दिया बोलिए? और ये दुनिया क्या है बताइए आलम इस्बात क्या है? बोलो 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 क्या है? ये जो मैं बात आपके सामने करा ना पीर महली शाह साहब की, पीर महली शाह साहब से किसी ने पूछा आप वलियों से मदद मांगते हैं? फरमाया मैं जो मदद वली से मांगता हूं वो खुदा से नहीं मांगता। ये सवाल याद रखोगे? बोलो। ये बड़े बड़े पेट ना हवा निकल जाएगी, ये बड़ी बड़ी गर्दनें पिघल जाएंगी खुदा की कसम। इस ये क्योंकि ये मेरी बात नहीं है, ये इमामुल मुतकल्लिमीन की बात है, ये शेखुल इस्लाम की बात है, ये उस अजीम हस्ती की बात है जिस पर इल्म नाज करता है।
सरकार आला हजरत पीर महली शाह साहब रजी अल्लाह तआला ने पूछा, हुजूर आप वलियों से मदद मांगते हैं? फरमाया, प्यारे जो मदद में वली से मांगता हूं खुदा से नहीं मांगता, और जो खुदा से मांगता हूं वली से नहीं मांगता। वो चटा गया, उसने कहा हुजूर ये समझ में नहीं आया। फरमाया, इसी को तो इल्म कहते हैं, इसी को तो फर्क कहते हैं, इसी को तो सूरह नहल की तफसीर कहते हैं, इसी को तो फर्क कहते हैं। कब कैसे कि जो मदद आप वली से मांगे वो मदद खुदा से नहीं मांगते, जो खुदा से मांगे वली से नहीं मांगे। तो उसका गला खुश्क हो गया। फरमा पानी पी, उसने पानी पी, का प्यास बुझ गई। कहा, का किसने बुझाई? का अल्लाह ने। का पानी क्यों पिया? का पानी क्यों पिया? कहने लगा पानी ने, तो का कुफर हो जाएगा, का अल्लाह ने कुछ नहीं पिया। तो का दे, जो मदद तेरी पानी से थी वो खुदा से नहीं थी, और जो खुदा से थी वो पानी से नहीं थी। कहने लगा हुजूर वो कैसे? का तेरी मदद पानी से बेतबार सबब की थी और वास्ते की थी, और खुदा से मदद तासीर की थी। ये सबब मौसर नहीं हो सकता और वो मौसर सबब नहीं बन सकता, लिहाजा जो मदद पानी से वो खुदा से नहीं, जो खुदा से वो पानी से नहीं, लिहाजा जो मदद बली से वो खुदा से नहीं, जो खुदा से। ये मुनाजरे वली से मदद वली। मैंने कहा मोटी कर दो, मसला 5 मिनट का है। मसला बोलो, मसला मसला बोलो, मसला 5 मिनट का है, हल तलब है। क्या है बोलिए? नाम नहीं बताते, नाम अपना बोलिए। मैंने कहा अभी तुम्हें एतमाद नहीं, मुझे फिर साहब ने हुक्म दिया और बताया तो मैं इसकी वजाहत करूं। आजकल एक दोगला पॉलिसी चल रही है, अहले सुन्नत वल जमात, अहले सुन्नत वल जमात। मैंने कहा कौन अहले सुन्नत वल जमात? कहने लगे हम। ओ मैंने कहा लो भाई, ये तो इतना बड़ा जो है वो इस दौर का झूठ है, और इतना बड़ा ये मजाक है कि क्या ये कहते ना, मेंढकी कहने लगी मैं भी हूर हूं। कीचड़ में मेंढकी, वही मिसाल है ना उर्दू मुहावरे में, कि मेंढकी कहने लगी मैं भी हूर हूं। कहने लगे हम अहले सुन्नत। मैंने कहा दहशतगर्द खारजी अहले सुन्नत रही, तुम अहले सुन्नत कैसे हो सकते हो? अहले सुन्नत तो वो है जो मजारों को मानता है, अहले सुन्नत वो है जो मिलाद करता है। बोलो सुभान अल्लाह। अगर सब सुन्नी बैठो ना, यही मुनाजरा करो मेरे साथ। अहले सुन्नत वो जो या रसूल अल्लाह कहता है, अहले सुन्नत वो जो ज्ञानी करता है, अहले सुन्नत वो जो शहन से मोहब्बत करता है, अहले सुन्नत वो जो शहन को फजीलत देता है, अहले सुन्नत वो जो खतनैन से प्यार करता है, अहले सुन्नत वो दास्तानों का रब करता है, अहले सुन्नत वो जो नस्बतों का प्यार करता है, अहले सुन्नत वो जो उसके मामूलात है, इन तमाम को तो तुम कुफ्र शिर्क कहते हो, तुम अहले सुन्नत कहां से आ गए? तो ये ऐसा हुआ कि जहर बेचने वालों ने देखा कि फना टॉनिक और कुश्ते का नाम बड़ा मजबूत हो गया है। उन्होंने कहा जहर कैसे पिलाएं? उन्होंने कहा जी टॉनिक के जहर के ऊपर से लेबल फाड़ो, चूहे का जो बना हुआ है, चूहे का जो लेबल बना है फाड़ो और उसके ऊपर टॉनिक का लेबल बनाओ, जिसको मेरे इमाम ने कहा कि जहर पिलाए शहद दिखाए, जहर पिलाए शहद दिखाए, आंख से काजल साफ चुराने। क्या ये चोर बना के हैं? तेरी गठड़ी ताकी है और तूने नहीं निकाली है। सुनियो, ये नाम रखने से कोई अहले सुन्नत नहीं होता, जिस तरह के ब्राह्मण का खुद को मोमिन कहने से वो मुसलमान नहीं होता, समझ रहे? जिस तरह ब्राह्मण को खुद को मोमिन कहने से वो मुसलमान बोलो। और अभी पिंडी का जो वाकया हुआ इसकी मजम्मत करते हैं, लेकिन मैं एक प्लेटफॉर्म से इस बात को वजाहत करता हूं कि ये वाकया सोची समझी साजिश है, क्योंकि थैले की बिल्ली अभी निकली है बाहर, जो इनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस है 2 दिन पहले हो रही है। प्रेस कॉन्फ्रेंस हमारी यार की, और ये 3-4 शैतान इनकी ये हुई है कि सारे जुलूसों पर पाबंदी लगाओ। मैंने कहा तुम तो फारूक आजम के जुलूस के लिए पाकिस्तान को फतह कर रहे थे, तुम तो पूरे पाकिस्तान की दीवारों को भर रहे थे कि फारूक आजम के जुलूस में शरीक हो और इस दिन तातील करो। मैंने कहा अगर वो अकीदा था तो आज बदल कैसे गया? ये तुम्हारी साजिश थी, ये देवबंदियों की साजिश थी कि अहले सुन्नत के मामला पर हमला किया जाए, अहले सुन्नत के नाम पर हमला किया जाए, के को नाम अहले सुन्नत का डाल दिया जाए, ताकि 20-25 साल के बाद इनको भी लोग सुन्नी कहना शुरू कर रहे हैं। और ये सुन्नी शिया लड़ाई नहीं, वाबी शिया लड़ाई है। वाबी शिया बोलो क्या? बोलो क्या? कहते हम सुन्नी है। तो मैंने कहा सुन्नी वो जो शाह अब्दुल अजीज के अकीदे पर है, सुन्नी वो जो शाह अब्दुल हक के अकीदे पर है, सुन्नी वो है जो शहादी इमदादुल्लाह के अकीदे पर है, सुन्नी वो है जो इमाम हुर्रिय शाह फतह खैराबादी के अकीदे पर है, सुन्नी वो है, बोलो ना सुभान अल्लाह, सुन्नी वो है जो दाता अली हजरी के अकीदे पर है, सुन्नी वो है जो गौसे आजम के अकीदे पर है, सुन्नी
صالحہ رکھ لے تو صالحہ نہیں ہوتی, صحیح ہے؟ میری بات سمجھ رہے آپ؟ تو نام اہل سنت رکھنے سے کچھ نہیں ہوتا, سمجھ رہے؟ تو یہ وہی بات پہلے سے بلی کیسی نکلی کہ لگا جی سارے جلوسوں پر پابندی, شیعوں کا جلوس تو گیا اب میلاد کا آ رہا ہے, یہ میلاد کا جلوس آ رہا ہے. کہتے ہر مکتبہ فکر, توجہ سنیے گا, ہر مکتبہ فکر کہ جلوس کو بند کرو. میں نے کہا یہ جو 12 سال تم نے جلوس نکال کر سارے جلوسوں کو بدنام کیا, جلوس جب تک میلاد کے نکلتے تھے تو ایک کنکر بھی کسی پر نہیں مارا گیا, اس کراچی میں جب تمہارا جلوس نکلتا ہے تو لگتا ہے جیسے دجال آ گیا ہے, سارے راستے بند, شور شرابا, دکانیں بند. کس کی؟ کہنے کی خارجی نکل آئے میدان, لوگوں نے کہا بند کرو دکانیں کہیں شیطان کی اولاد کچھ اثر نہ کر دے ہمارے اوپر, لیکن جب میلاد کا جلوس نکلتا ہے تو دکانیں بھی کھلی ہوتی ہیں. جس نے بازار کھولنا ہے بازار بھی کھلا ہوتا ہے, اس لیے کہ یہ جلوس تخریب کاری کے لیے نہیں, ذوق عشق سے مصطفی کو فروغ, امن کو فروغ دینے کے لیے. توجہ سے آپ کی, اور سنیے میری بات, سنیوں کا جلوس کسی مکتبہ فکر کی نمائندگی نہیں کرتا, یہ گنبد خضرہ کی نمائندگی کرتا ہے. میں کہتا ہوں پیر صاحب کے 2000 مریدین ہوں گے اور 2000 مریدین 2000 جگہ سے جلوس نکالتے ہوں گے, لیکن میں ادباً کہنا چاہتا ہوں کئی ایسے لوگ ہوں گے جو نہ پیر صاحب کو جانتے نہ مجھے جانتے, لیکن وہ اپنی گلی کوچوں سے جلوس نکالتے ہیں صرف اس کے مصطفیٰ. 12 ربیع الاول کا جلوس کسی سنی عالم کی قیادت میں نہیں ہوتا ہر جگہ, توجہ ہے آپ کی, کسی سنی شیخ کی قیادت میں نہیں ہوتا, یہ تو ایسا فطرتی جلوس ہے, یہ تو ایسا فطرتی نظریہ ہے کہ جناب کچی آبادیوں میں 4 نوجوان بھی عشق مصطفیٰ میں نکل پڑتے ہیں, 4 بوڑھے بھی عشق مصطفیٰ میں نکل پڑتے ہیں. اس کی فکر کسی مکتبہ فکر کی ترجمانی نہیں, اصل میں گنبد خضرہ کی ترجمانی ہے, اور اہل سنت اس کو کرتے ہیں تو اہل سنت وہی کرتے ہیں جو گنبد خضرہ سے. اس کو کسی مکتبہ فکر کی بات کہہ کر مقید کرنا یہ جائز نہیں ہے, یہ درست بولیے. اور جلوس میلاد کے بدنام نہیں ہوئے, جلوس تمہارے جو فاروق اعظم کے یوم پر جو تم نکالتے ہو نا, وہ نام مقدس, وہ نسبت مقدس, وہ مقام مقدس, لیکن ان کے نام کو تم نے دہشت گردی کے لیے استعمال کیا, ٹھیک ہے؟ وہ دہشت گردی کے لیے نکالا گیا, اور حافظ الجانوی نے یہ بات ٹی وی پر کی ہے, شیروں جیسا دل رکھو. سنی اگر جاگ جائے تو آگے کوئی نہیں آتا. اس نے کہا جی ہماری جماعت میں سنی بریلوی بھی ہیں. میں نے کہا یہ کبھی نہیں ہو سکتا, یہ کبھی نہیں ہو سکتا, یہ کبھی بولیے یہ نہیں ہو سکتا. سنی بریلوی جو آستانوں سے وابستہ ہے یہ نہیں ہو سکتا, یہ نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ جن کے سروں پر اہل بیت کی توہین کا, کسی نے پوچھا گنگوئی سے ان کے گرو گنڈال سے کہ جناب منظر یہ بتائیے ہندو سود پہ جو پیاؤ کا پانی پلاتے ہیں وہ جائز ہے؟ کہنے کا جی بالکل جائز ہے. کا ذکر حسین میں جو شربت پڑتا ہے وہ حرام ہے. کہنے کے حضرت یہ جو بچہ پیدا ہو جائے تو دیوبند میں دیگ اور لفافے آتے تھے نا, یہ جو بچہ پیدا ہو جائے تو اس کا جنم دن منانا جائز ہے؟ کہنے کا جائز ہے. کہ رسول اللہ کا پیدائش کا دن کا بدت ہے. سوال ہوا اگر صحیح روایات پڑھی جائیں قرآن سے درس دیا جائے تو پھر بھی حرام ہے؟ یہ فتاوی شیعہ اٹھا کر دیں گے پھر بھی حرام ناجائز ہے. میں نے کہا یہ صحیح ہے, اہل سنت نہیں ہے, یہ اہل سنت بولیے نہیں ہے, ہندوؤں کی ساری رسمیں جائز ہیں. اور ذکر حسین اور ذکر اہل بیت اور میلاد کی محفلیں حرام ہیں. تھانوی صاحب جب دیوبند سے فارغ ہوئے نا تو کانپور گئے امامت کے لیے, تو 17 سال بعد امامت کی سنی بن کر, تو گنگوہی کو پتا چلا کہ تھانوی صاحب وہاں پر کانپور کے اندر کھڑے ہو کر سلام پڑھتے ہیں. یہ تذکرہ الرشید جو سب سے بڑا مقدمہ تاریخ ہے اس میں یہ مناظرہ تھانوی صاحب کا گنگوہی کا موجود ہے. گنگوہی نے خط لکھا سہارنپور سے, میں نے سنا ہے ہو ہمارے شاگرد اور کھڑے ہو کر میلاد پڑھتے ہو بدعتوں والا. تو تھانوی صاحب جواب کیا دیتے ہیں, قیام کانپور قیام میلاد کے بغیر متصور نہیں ہے. نہیں سمجھے جی, کہتے ہیں ان کو گھیرنا ہے تو کھڑے ہو کر سلام پڑھنا پڑے گا. گنگوئی کہتا ہم نے کہا عقیدے میں گھیرنا گھارنا کچھ بھی نہیں ہوتا, کوئی الحمدللہ اللہ وہ دن نہ لائے ہم استقامت دے ان بزرگوں کے صدقے. گردن پر اگر کوئی تلوار بھی رکھے اور کہے یا رسول اللہ نہ کہنا, میں نے کہا گردن چلا میں یا رسول اللہ کہوں گا, تو تلوار چلا میں یا رسول اللہ کہوں گا, میں غوث اعظم کہوں گا, میں خواجہ غریب النواز کا نام لوں گا, میں محمد یزدانی مقدوم سمرانی کا نام لوں گا. اس لیے کہ ضرورت کے رشتے نہیں ہے, عشق اور دل کے رشتے ہیں. یہ ضرورت کے رشتے نہیں ہے, یہ عشق اور بولیے دل کے رشتے ہیں. اسی طرح ایک بھینسا آج کل متعارف ہوا ہے, شرابی بھینسا,
शराब के, और ये पूरी हमारा मुल्क अल्लाह ही रहम फरमाए। अब सुनियो, अपनी फिक्र करो और इन मजारों में जुड़ जाओ, इनके अकीदे पर जुड़ जाओ। जहां अदालत में इंसाफ ना हो, जहां जिम्मेदार हसास इदारों के अंदर एतमाद ना हो, और सुनो हमारे बाप दादा ने पाकिस्तान बनाया है, तुम हमें नहीं सिखाओ। अल्हम्दुलिल्लाह सवाब ने हमारे मदारिस में, और आज भी वहां शहदा के लिए फातहा होता है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे आस्थानों, हमारी मस्जिदों में, कसूर पर, फिरोजपुर पर, सियालकोट पर, वजीरिस्तान में मुल्क का दिफा करने वालों को हम शहीद कहते हैं और उनका फातहा पढ़ते हैं। इसलिए नहीं कि तुम्हारे सिपाही को ना हम जानते ना हमें तुम्हारी सिपाही की जरूरत है, इस मट्टी से हमें मोहब्बत है। बोलो सुभान अल्लाह, इस मट्टी से। और ये तुम्हारे अंदर जो घुसे हैं ना, ये तुमने खुद अपनी मस्जिदों में दलाल बिठाए हैं। वो कौन सी इनकी जीएचक्यू, क्या होता है वो जीएचक्यू कहते हैं, जीएचक्यू। तो सारे अंदर मुखबर किसके बैठे हुए हैं? ये आपके नेवी के अंदर जो घुसे हैं, ये ऐसे घुसे हैं अंदर से, मुल्ला ने घुसाया। सारे मरकज तो तुमने वादियों को दिए हैं, दलालों को दिए हैं, और फिर तुम कहते हो जनाब दहशतगर्द कौन है, तो खोल के फैसला करो। लेकिन सुन लो, सुन लो, सुन लो ये बात, अकीदे की सुनो, बुजुर्गों के कदम में बैठ कर सुनो, दिल की बात सुनो, और हक सुनो, मौत को याद रखकर सुनो। मुजाहिद जो वाकई में फी सबीलिल्लाह शहीद हुआ हो, जो वाकई में जन्नती मुजाहिद हो, वो जन्नत में जाएगा ना, तो चाराने का भी हिसाब अगर उसके पास हो ना, तो अगला उसका हाथ पकड़ेगा। या अल्लाह, ये जन्नत में तो जा रहा, मेरा चाराना दिया था इसने, अल्लाह का अगर रुक जा, रुक जा, पहले चाराना वापस कर इसका। तो जो वाकई में रहा फी सबीलिल्लाह में गया हो, यहां तो कहते कुत्ता शहीद, मैंने कहा जी मारने वाला कुत्ता, मरने वाला कुत्ता, ये कुत्ते शहीद है। वो किसी ने कहा जी मुफ्ती अगर गधे होंगे तो कुत्ते ही शहीद होंगे, नहीं समझा। जिसमें मुफ्ती अगर गधे होंगे तो क्या होगा, कुत्ते शहीद होंगे। और शहीद को रुतबा माज़ अल्लाह के कुत्ते को दिया जा सकता है, क्या ये महावरे हो सकते हैं? कहने लगे ये मैंने महावरा कहा था। मैंने कहा थानवी ने भी जो बकवास की थी हिजुल ईमान में, वो भी यही बहाने कर रहा था। ओ भाई, महावरा हो या उल्टा नाच रहा हो, जुमला गलत है, जुमला गलत है। मुनव्वर हसन ने बकवास की, इतनी बड़ी खबर, इतना बड़ा खत्म लिख दिया। लियाकत बलोच कहता है हमने 40 साल पाकिस्तान की खिदमत की। मैंने कहा इसमें क्या इख्तलाफ था कि तुमने जलजले वालों को खेमा नहीं दिया, ये पानी नहीं दिया, ये नहीं दिया, वो भी सुन लो। तुमने रियासत में रियासत बनाने के लिए अफराद तैयार किए, जानते हम तुम्हें। लेकिन ये बात ये भी सुन लो कि जनाब ये जो किया है तुमने, इशू ये नहीं था, इशू था शहीद को तुमने शहीद नहीं कहा। इसको मुनाजरे में कहते हैं खलतम बस, यानी जहां फंस जाओ तो इधर उधर ले जाओ। क्या हमने पाकिस्तान की खिदमत नहीं की? क्या हमने जलजले वालों की मदद नहीं की? क्या हमने खेमे नहीं पहुंचाए? तो अबे इस पे इख्तलाफ कब है? इख्तलाफ ये कि तूने फौजियों को शहीद नहीं कहा, उनको बदला दी, उसको कहते हैं खलतम बस। इतना बड़ा बांस लिखने की क्या जरूरत थी? इतनी बड़ी किताब लिखने की क्या जरूरत थी वजीर आजम को? छोटी सी बात थी जिस नुक्ते पर बात की जाती, लेकिन इस मुल्क की हिफाजत अल्लाह करे। जहां सास इदारे की जिम्मेदारी को छोड़ दे, लेकिन एक खादिम होने की हैसियत से, सुनो, एक खादिम, क्योंकि मेरा मनसब इसकी इजाजत देता है, शायद उतरने के बाद मैं कुछ और सोचूं, लेकिन यहां बैठकर मैं यही कहूंगा, इन बुजुर्गों की निस्बत से अपनी कुबूर मुकद्दसा से देख रहे हैं, एक मुजाहिद जो वाकईतन फी सबीलिल्लाह शहीद है, चाराना उस पर अगर उधार होगा ना, तो अगला उसका हाथ पकड़ेगा। तो सुनो फौजियों, सुनो हम मुहिब्बे वतन इदारों, सुनो जजो, ये 50,000 जो पाकिस्तानी मजलूम मारे गए हैं ना, ये तुम्हें पकड़ेंगे कयामत के दिन। अगर तुमने बड़ी डींगे और तमगे भी लगा लिए है ना, या मैंने बहुत बड़ी पगड़ी बांध ली है, तो मेरी और तुम्हारी कोई औकात नहीं है, ठीक है? मैं किसी इदारे की तोहीन नहीं कर रहा, मैं शरीय मसला बता रहा हूं, ठीक है? मैं बोलिए बोले शरीय मसला बता रहा हूं। ये 40,000 बेगुनाह जो शहीद हुए हैं, इनका खून उनकी गर्दनों पर है जो इंसाफ दिला सकते हैं, और अगर ये मर जाए, और यहां तो कमाल कुछ और है, तालिबान कहते हैं हमारा पसंदीदा चीफ जस्टिस। मैंने कहा वाह वाह, यहां तो म्यार ही दूसरा है। लेकिन सुन लो, शरी कायदा ये है कि चारा बीमार होगा तो बंदे का वो हक माफ नहीं होगा। कितने मजलूम मारे गए, मेरा बिल्कुल करीबी पड़ोसी, मेरे दीवार के साथ दीवार लगी है, मोबाइल लूटने वाले ने मोबाइल मांगा, वो बेचारे ने गाड़ी बचा भगाई, कोलगेट कंपनी के अंदर वो डायरेक्टर है बेचारा, वो पीछे से गोली चलाई उसने, जालिम ने, दो छोटे छोटे बच्चे उनकी बीवी को गोली लगी, बड़ी नेक खातून थी, मैंने उस घर में मातम देखा, ये तो मेरा देखा हुआ है, आप भी कहीं देखे होंगे उस घर में, उन बच्चों को आज मैंने देखा है जो करीब मर्द हो गए अपनी मां के पीछे है,
वो घर पूरा उड़ गया, वो घर वीरान हो गया। खुदा नहीं पूछेगा। एक बिल्ली को कैद करने के बारे में एक औरत जहन्नम में जा सकती है, जबकि नमाजी थी। तो तमगे से तुम बच जाओगे, तो लिहाजा जिम्मेदारी मर्द की यह है और रियासती जिम्मेदारी यह है कि खड़े होकर अगर कोई या रसूल अल्लाह कहने वाला भी दहशतगर्दी करे उसको टंगाए आप। अगर कोई हमारा मुरीद भी इस रियासत के खिलाफ काम करे आप उसको करारदाद कोई सजा दें जो आईन में मौजूद है। इसलिए कि शरीयत रियासत की कदर करती है, शरीयत कानून की बोलिए कदर करती है। लेकिन हाल यह है, एक शराबी भैंसा जिसके नेट पर उस भैंसे की तस्वीरें मौजूद हैं, ये तो हम किसी चैनल पर पाबंद है, मुझे दोस्त कहते कभी आओ खुलकर, मैंने कहा इंशाल्लाह आएंगे। इस वक्त हमारे दोस्त मौजूद हैं डिबेट करने वाले, वो करें, वक्त आएगा तो इंशाल्लाह सर पर कफन बांधे हुए फिर इंशाल्लाह अमली तौर पर बांध कराएंगे। लेकिन सुने इस बात को, इसलिए कि हमने ये नहीं देखना हमारे पीछे आवाम है कि नहीं, हमने हजरत हुर को देखना, कोई आए ना आए मैं तो जा रहा हूं, क्योंकि फैसला कयामत के दिन होगा। सुनिए, छक्के छुड़ा सकते हैं इनकी बदमाशी की, हम बोल नहीं सकते ही हमारे सामने, लेकिन सुनिए, हमारा चुप रहना खामोशी नहीं है, ये गोया की बुजदिली नहीं है, ये शराफत है और अपने मुक्तदाओं की बात पर अमल है। लेकिन सुनिए, वो शख्स शराब के धुत नशे में जगह जगह पकड़ा गया, उसकी तस्वीरें मौजूद है बरहना औरतों से हाथ मिलाते हुए, ऐसा शख्स समझ रहे हैं आप, उसको उसको इस्लामी नजरियाती काउंसिल का मेंबर बना दिया गया, उसको कुरान जैसी मुकद्दस किताब का दर्स टीवी पर दे दिया गया, समझ रहे हैं आप, कुरान जैसी मुकद्दस किताब का दर्स पीटीवी पर दे दिया गया। पीटीवी पर रियासत की इजाजत से कोई नहीं आता। वो शख्स जो शराब की बोतलें पीता हो, वो शख्स जिसके अंदर तमीज पाकबाजी और बेहयाई की ना हो, उसे कौम के सर पर तुम मुफस्सिर कुरान बनाकर मुसल्लत करते हो, वो अपना नाम लिखता है ताहिर अशरफी अशरफी अशरफी, तो वो अशरफी नहीं है जो ये पाकीज़ा नस्बतें हैं, ये जो पाकीज़ा नस्बतें हैं, समझ रहे हैं, ये अशरफ जो है वो अशरफियत से हैं, शर्फ से हैं, सही है, किससे हैं, और ये वो शर्फ से हैं जो इस्म का मुसम्मा है, जो इस्म का मुसम्मा है। और सुन लीजिए, अशरफ जो होता है वो एक ही होता है, अशरफ जो होता है, बोलिए इसमें तफ़सील है ना जी, अशरफ जो होता है वो एक ही होता है, और जिसने मुस्तफा को अशरफ जाना वही अशरफी हो सकता है, जिसने मुस्तफा को अशरफ जाना वही अशरफी हो सकता है। मुस्तफा को अशरफ जानने का मतलब यह है कि हुजूर का सानी नहीं है, हुजूर का सानी नहीं है, इसलिए कि अशरफ मुतलक मुस्तफा की जात है, और इम्तिनाए नज़ीर हुजूर की मिसल नहीं आएगी। यकीदा जिसका होगा वही हकीकी अशरफी, और जो ये कहे कि हुजूर जैसे कई हो सकते हैं वो दज्जाल है अशरफी नहीं है, वो दज्जाल है अशरफी। और फिर ये वही नहीं कि इसने अशरफ अली थानवी की निस्बत से अशरफी लिख दिया, अशरफ अली बोलिए थानवी की निस्बत से अशरफी लिख दिया हो, जाहिर सी बात नाम हमारे इस्तेमाल किया गया, हम अपने हल्के में मजाक तो करेंगे ना, बोलो करेंगे कि नहीं करेंगे, किसी को बुरा लगे मुझे गर्व नहीं, किसी को अच्छा लगे हमें गर्व नहीं, क्योंकि अहले हाल और अहले बातिन और अहले जो है अहले अहले हाल वालों की महफिल में बैठे तो फिर अकीदे की बात होगी, किसकी होगी बोलिए, अकीदे की बात होगी। और मैं ये कहना चाहूंगा, सुनियो, फखर से अपने नाम के आगे कादिर लिखें, अशरफी लिखें, रजवी लिखें, चिश्ती लिखें, सहरवर्दी लिखें, अपनी निस्बतें लिखें, ताकि पहले से आपका पता पता हो कि यह है कौन, ये है कौन। तुम्हारे पासपोर्टों पर ये मेंशन होना चाहिए, तुम्हारे शनाख्ती कार्डों पर ये मेंशन होना चाहिए, तुम्हारे तुम्हारे हर वो चीज जिसमें तुम्हारा ताल्लुक होता है उसमें ये मेंशन होना चाहिए, क्योंकि ये दुनिया की जरूरत नहीं है, ये दीन की जरूरत है और ये अकीदे की जरूरत है। बोलो किसकी जरूरत है, दीन की जरूरत है और ये अकीदे की जरूरत है। ये जुमला सुनिए और गुफ्तगू खत्म करता हूं। मैंने कहा जी ये तूने इतने से टीले को देखा और तू परेशान हो गया, तू कहता है कि यहां पर केटू का पहाड़ होना चाहिए, कहने लगा हाँ यार केटू के पहाड़ के इतनी अगर सफा की पहाड़ी होती तो बात वाजे हो जाती। मैंने कहा खुदा चाहता तो केटी से ऊंचा सफा को बना देगा, लेकिन फिर जन्नती और जहन्नमी पहचाने कैसे जाते, फिर दुनिया आजमाइश बनती कैसे। अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला मजरहू ने
اس کو دیا مرتبہ ظاہر میں عام طریقے سے. اب دیکھا کہ کون ہے اس کے ظاہر کو دیکھے گا اور کون ہے جو اس کے باطن کو دیکھے گا, کون ہے جو اس کی نسبتوں کو دیکھے گا. لہذا گنبدوں والوں کو سنیے یہ بات, یہ گنبد جو بنے یہ ولیوں کے لیے نہیں بنے, یہ ہمارے لیے بنے. کس کے لیے بنے بولیے؟ تاکہ ہمیں اہل عرفان کو جاننے میں آسانی ہو. یہ ہمارے ہدایت کا معیار ہے. بولو سبحان اللہ. یہ ہمارے مینار کا نشان ہے, یہ ہمارے ایمان کا نشان ہے. یہ گنبد کیا ہے بولیے؟ ہمارے ایمان کا نشان ہے. میں بول کر بڑی ذمہ ہو رہا ہوں آپ کے سامنے. یہ ہمارے ایمان کا نشان ہے, یہ ہمارے عقیدے کا نشان ہے. جو آنکھیں اس طرف بڑے اس کو پھوڑ دینا, جو ہاتھ اس طرف بڑے اس کو توڑ دینا. چار تیار ہو یا اور بھی ہو, ویسے چار ہی آتے ہیں ویسے ہمیشہ, اور جھٹا ایسی فارغ لے جاتا ہے. تیار ہو اس کے لیے, جو آستانوں کی طرف ہاتھ بڑھائیں اس کے ہاتھ توڑ دیں گے آپ؟ میں تو توڑ دوں گا انشاءاللہ. اللہ مجھے توفیق. میں وہ آنکھ ضرور پھاڑ دوں گا جو اس کو بری نظر سے دیکھے گی, میں وہ دانت ضرور توڑ دوں گا جو ان کے خلاف بولے گا. کیوں؟ اس لیے کہ گنبد نہیں, یہ میرا ایمان ہے, یہ میرے عقیدے کا نشان ہے. اس کی ضرورت صاحب مزار کو نہیں ہے, اس کی ضرورت مجھے ہے. تو ولیوں کا نام لینے والوں, کوفے کا حال تم نے دیکھا, نتیجہ بھی دیکھ لیا ہے. آج تک ٹھوکرے لیکن سزا معاف نہیں ہے. تو لہذا سزا تمہارے سامنے ہے اور ادا بھی تمہارے سامنے ہے. حضرت حر بھی تمہارے سامنے ہے, کوفی بھی تمہارے سامنے ہے. خدا وہ دن نہ لائے کہ خارجیت کی لعنت گلی گلی میں آ جائے. لیکن سنو, یہ وقت وہی 1857 کا قریب آ رہا ہے, یہ دور وہی آزادی پاکستان کے قریب آ رہا ہے. تمہیں کمر کسنی ہو اور بھاگنا نہیں, اس لیے کہ بھاگو گے پھر بھی مرو گے. 20 سال بعد مر جاؤ گے, 10 سال بعد مر جاؤ گے, مرو گے پھر بھی. لیکن پھر مرو گے نا تو پھر زندگی میں پھر موت نہیں آئے گی, اور پھر اس میں پھر بھگتنا پڑے گا. تو لہذا بہتر یہ ہے کہ سب چیزیں ہمارے سامنے ہیں. لہذا نظریے کے پاس جانے کے لیے جب ان کے قدموں میں بیٹھے ہیں نا, تو پھر ان کی عزتوں کی دفاع کے لیے سینہ بھی ہم نے پیش کرنا ہے. تیار ہیں اس کے لیے آپ؟ تیار ہیں؟ ہاتھ کسی کے نیچے نہ رہے, میں اسٹیج سے مطالبہ نہیں کر رہا, آپ سے کر رہا ہوں. تیار ہیں آپ گنبدوں کی حفاظتوں کے لیے, ان سجادوں کی حفاظتوں کے لیے؟ انہیں آپ کی حفاظت کی ضرورت نہیں ہے, لیکن یہ تمہاری غلامی کا تقاضا ہے, یہ تمہاری محبت کا تقاضا ہے, یہ تمہارے ایمان کا تقاضا ہے. اس لیے یہ تمہارے ایمان کا تقاضا ہے. سعید بن جبیر رضی اللہ عنہ کو جب حجاج بن یوسف نے لٹایا گردن کاٹنے کے لیے, حضرت عبداللہ بن عباس کے شاگرد ہیں. غلطی کیا تھی؟ مولا علی کا ذکر کرتے تھے کہ حجاج کے اندر میں غلطی تھی. حجاج پکا خبیث خارجی تھا. اس نے جب گردن رکھی تلوار کے نیچے اور جلاد کو کہا ذرا چبا, تو اس نے چبایا تو قریب آیا حجاج, کہنا تلوار ہٹا. کہا سعید ایک بات بولوں؟ کہا کیا؟ کہا دیکھو بستر تیرا انتظار کر رہا ہے, جا لیٹ جا, ایک بات کر رہا ہے. کہا کیا؟ کہا علی کا ذکر چھوڑ دو. حضرت سعید نے کہا کہ نہیں, یہ نہیں ہو سکتا. بڑے بڑے بچ جاتے ہیں. یہ بات اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہماری ذہنی ٹریننگ ہو جائے. امام زین العابدین سے کسی نے پوچھا, آپ کے والد کو کربلا میں شہید کیا, ہم جب دیکھتے تو کلیجہ منہ کو آتا ہے, جب آپ کے والد کو شہید کیا گیا تو آپ کی کیفیت کیا تھی؟ فرمایا کہ ہمارے استاد بچپن سے ہمیں شہادت کے واقعات سناتے تھے اور اشارے قربانی بتاتے تھے. ذہن پہلے ہی بن گیا تھا, اس لیے استقامت مل گئی. اس لیے استقامت, اور جنت کوئی نانی اما کا حلوہ نہیں ہے جو ایسی مل جائے گی, یہ قربانی کی رائے ہیں, قربانی کی. اور دیکھو بھاگنا بھی فضول ہے, مرنا پھر بھی ہے. مرنا بولیے پھر بھی ہے. خدا سے آزمائش نہیں مانگ رہے ہم, آزمائش نہیں مانگ رہے, توفیق مانگ رہے, وفا کی توفیق. بولیے وفا کی توفیق. دین کی حمیت اور غیرت کی توفیق مانگ رہے ہیں. اور یہ جملہ سنیے سعید بن جبیر کا, جو عقیدے کی غمازی کرتا ہے. حجاج بن یوسف نے سعید بن جبیر تابعی ہے, اجلہ تابعی سے کہا, وہ بستر آرام انتظار کر رہا ہے. اور یہ ہر بندہ سنے جیسا اس کے اوپر گزر رہی ہے. حضرت سعید بن جبیر کو جب حجاج بن یوسف کے لوگ پکڑ کے لے گئے نا, تو میں نے طبقات شافیہ میں پڑھا ہے, ان کی 4 سال کی بیٹی بھاگتی ہوئی ان کے پاؤں سے لپٹ گئی. حجاج کی فوجی جب لے جا رہے ہیں, حجاج خارجی تھا, اس کے دور میں ذکر علی حرام تھا معاذ اللہ. حضرت امام نسائی نے اور سعید بن جبیر نے بربلا منبر پر مولا کا ذکر کرتے تھے.
हमारी करोड़ों साल की तहज्जुदें उनकी जूती का भी मुकाबला नहीं कर सकती। बोलो सुभान अल्लाह, करोड़ों साल की जूती का मुकाबला। जाग रहे हो, हुजूर से मिलना है, इन बुजुर्गों से मिलना है, खुदा से मिलना है, जन्नत में जाना है, मरना हक है ना, दुनिया फानी है ना, कब्रिस्तान में हमारे माँ बाप रिश्तेदार भाई सब गए ना, आज और कल परसों भी कही गए ना, बोलो ना, हमने भी जाना है ना। अब सुनो ये, अब सुनो इस चीज को ताजा करके सुनो, ये बेगैरत और बेहयाओं की बात नहीं है, गैरतमंदों की बात है, जिसे मौत याद है उनकी बात, जिन्हें रसूलुल्लाह से मिलना याद है उनकी बात, जिन्हें मौत पर यकीन है उनकी याद है, मरना हक है। और जब लिखा है जब भी आएगी, ये भी समझे, अल्लाह आफियत दे, आफियत। सुनिए, चार साल की बेटी जब उनको हज्जाज बिन यूसुफ की फौज पकड़ के ले जा रही है सईद बिन जुबैर, तो उनकी बेटी उनको मदरसे से पकड़ा, तो उनकी बेटी भागते हुए आई, शोर सुनकर तो बाप के पांव पे लिपट गई, कुर्बान जाऊं सईद बिन जुबैर से, बच्ची के सर पर हाथ फेरा कि बेटा रोना नहीं, जाओ मां के पास और मां को कहो कयामत में मुलाकात। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, क्या कहा, सुन रहे हैं जुमला, सब मिलकर कहो कहां मुलाकात होगी, कोई खामोश नहीं रहेगा, मैं इस मिजाज का आदमी नहीं हूं, मिलकर कहो कहां मुलाकात होगी। बेटी के सर पर हाथ फेरा, अपने बच्चों को तसव्वुर करो, मेरा छोटा बच्चा 3 साल का, मैं उसका तसव्वुर करता हूं, सर पर हाथ फेरा और कहा कि जाओ बेटा, अम्मा से कहना घबराए नहीं, कयामत में मुलाकात, जिनका नाम लिया था उनके लिए जा रहा हूं। बोलो सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह, जितनी ताकत उतनी ताकत से बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह, जिक्र हुसैन की खुशी में बोलो अल्लाह की तारीफ में सुभान अल्लाह। 4 साल की बच्ची के सर पर हाथ फेरा, जाओ बेटा जाओ जाओ, मां से कहना कयामत में मुलाकात होगी। जब ले गए, जब लिटा दिया गया हजरते सईद बिन जुबैर को, हज्जाज बिन यूसुफ मलून ने जब लिटा दिया, तो गर्दन पर जब तलवार रखी तो चुबाया, और चुबाने के बाद हटवाया और कहने लगा, वो सामने बिस्तर देख रहे हो सईद, कहां, कहा उस पर लेट जाओ, लेकिन एक काम करना है, कहा क्या, कहा वादा करो अली का जिक्र नहीं करोगे मिंबर पर, मिंबर पर अली का जिक्र, बोलो या मैं मैसेज करते हैं, बहुत मजारों के बारे में तू बोलता है। मैंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, मेरा लाशा भी कहेगा अस्सलातु वस्सलाम। मैंने कहा मर्द के बच्चे हो तो दलील से बात करो, दलील से, दलील से, दलील से, किससे बोलो, दलील से, वरना फिर सामने आना, पीछे नहीं आना। हाँ, ये हमसे अहद करो, सामने आना, हिजड़ों की तरह पीछे नहीं आना, क्योंकि पीछे खाने के आदि नहीं हम, सीने पर खाने के आदि हैं। सामने आना, पीछे ना आना, इन बुजुर्गों के दर के कुत्ते हैं, तू देखेगा कि फिर इस हाथ में लाल बुलाने में ताकत क्या रखी है। सामने आना, इसलिए कि ताकत पट्ठे की नहीं होगी, अल्हम्दुलिल्लाह इनके कर्म की होगी। तुझे खाना दिया तो सैयद का बेटा ना कहना, क्योंकि मेरे मैं इनके दर का कुत्ता हूं और तू इनके दर का दुश्मन है, तू इनके दर का दुश्मन है और मैं इनके दर का कुत्ता हूं। और कुत्ते का काम क्या होता है, अपने मालिक के दुश्मन को फाड़ देना। बोलो मुंह से बे, क्या कर देना, फाड़ देना। बना रहे हो अकीदा, बना रहे हो कारोबार में दिल नहीं बदल देना, क्रोथियों में दिल नहीं बदल देना, बरादरियों में दिल नहीं बदलना। दीन इनकी निस्बतों का नाम है, दीन इनकी, दांत नहीं निकालना, अकीदे की बात है, दीन इनकी बोलिए निस्बतों का नाम है। मिजाज बनाओ, कौन सी बात हंस के सुननी, कौन से रो के सुननी है, मिजाज बनाओ, मिजाज मिजाज बनाओ, सुनियो तुम्हारा मिजाज बन गया, तुम्हारा मिजाज बन गया, तो फिर अल्हम्दुलिल्लाह कायनात के 4 दंग के अंदर, आलम के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह जिक्र ही जिक्र होगा। और ये जिक्र अल्लाह खुद फैला रहा है, कोशिश करो कि जिक्र का तुम बाइस बनो। हज्जाज बिन यूसुफ कहने लगा हजरत सईद बिन जुबैर से रजी अल्लाह तआला कहा, ये बिस्तर आराम कर रहा है, जाओ आराम करो, लेकिन जिक्र अली नहीं करना। कहा नहीं, ये नहीं हो सकता। आखिरी जुमला तकरीर खत्म, दूना जुमला सुनिए, बस जुमला जुमला बोलिए सुभान अल्लाह, जुमला सुनिए, जुमला सुनिए। आस्थानों पर ऐसे ढीले लोग नहीं आते, बोलो सुभान अल्लाह। आस्थानों पर वो आते हैं जो सब कुछ कुर्बान करने का नजरिया रखते हैं, बोलो सुभान अल्लाह। यहां दुनिया लेने नहीं आना, दीन लेने आना, क्योंकि पीर से बंदा दुनिया नहीं मांगता, दीन मांगता है, अल्लाह मांगता है। अल मुरीदु ला युरीदु इल्लल्लाह, दुनिया मांगना है तो थाने वाले के पास जाओ, सियासी वजीर के पास जाओ, खुदा चाहिए तो यहां पर आ जाओ, खुदा चाहिए, अल्लाह से मिलना है
फिर यहां पर आओ, इन मजारों से दुनिया नहीं मिलती, खुदा मिलता है। दुनिया तो फिर ऐसे कदमों में पड़ी है। असल चीज खुदा को मांगो। सुने जुमला सुनिए, गुफ्तगू खत्म कर रहा हूं। कहा ये बिस्तर इंतजार कर रहा है शहीद तुम्हारा, हैं? अगर रहना होता ना तो फिर वो रह जाते, उनकी नमाज नहीं थी। नहीं नहीं, वो बहुत अच्छे मुबल्लिग थे शाह साहब, आप जरा थोड़ा लिहाज, मैंने कहा वफा होती है। रहना होता तो सईद बिन जुबैर जैसे मुनाजिर को रहना चाहिए था, सईद बिन जुबैर जैसे मुहद्दिस को रहना चाहिए था, लेकिन ये वफा की राय होती है भाई, हर बंदा पर टाइम पूरा करने आता है। ये नजदीक कुछ भी कर रही है, नीचे नहीं हो सकता, वो रफान लगा जिक्र है। बस ये देखो कि तुम क्या कर रहे हो, अपने आप को किस तरह कुर्बान करोगे। तुम्हारी वजह से कोई झंडा ऊंचा नहीं रहेगा, झंडा ऊंचा है। हाँ, ये अगर तुम जुड़ गए तो अपने आप को ऊंचा करोगे, अपना काम करो, अपना काम। सईद बिन जुबैर ने कहा हज्जाज मर जाऊंगा लेकिन जिक्र अली नहीं छोड़ सकता। बोलो सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। तुम क्या सिर्फ न्यास खाने आए हो? बोलो सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। ये सुभान अल्लाह बोलो तो न्यास फिर नफा देगी तुमको अंदर, क्योंकि रूहानी गिजा है। ये रूहानी क्या है बोलिए? गिजा है, ये अंदर से नफा देगी। इसको न्यास कहते हैं, बरकत कहते हैं, बरकत कहते हैं, बरकत। बरकत का माना होता है दुगना फायदा दे। जिस्म को भी तबाना करे और दिल को भी जिंदा करे, दिल को भी जिंदा करे। सईद बिन जुबैर को जांच करने लगा, नहीं छोड़ोगे जिक्र अली? नहीं छोड़ोगे? आज के हालात पर प्रयास करके सुनिए ये बात, कहा नहीं छोड़ोगे। कान में कहने लगा, खड़े होकर कहने लगा दूर से, तेरा जीना अजीरन कर दूंगा मैं, तेरा वो हाल करूंगा सही दुनिया देखेगी। सईद बिन जुबैर का सर झुका हुआ था, करीब तेरे कान में एक बात कर दूंगा। बोलो सुभान अल्लाह, ये जुमला मैं खड़े होकर ना कहूं आपसे, क्योंकि मेरी अहमियत नहीं, जुमले की बड़ी अहमियत है, लिहाजा उसको खड़े होकर कहूंगा मैं। तवज्जो रखिए, बोलिए सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। का सईद, ये बिस्तर आराम के लिए पुकार रहा है तुझे, ये बिस्तर पुकार रहा है, बस एक काम कर, जिक्र अली छोड़ दो। कहा हज्जाज ये नहीं हो सकता। हज्जाज ने कहा मैं तेरा जीना दोहबर कर दूंगा, जीना जीरन कर दूंगा, जमीन को तंग कर दूंगा। फरमा मैं तो उठ नहीं सकता, तू झुक कर जरा मेरी एक बात सुन। हज्जाज झुका और नीचे आ, वो झुका और नीचे आ, का झुका और नीचे आ, उसने कान करीब किया ना तो सईद बिन जुबैर ने कहा, फरमाया हज्जाज जिक्र अली तो नहीं छोड़ूंगा, तू जो ये कह रहा है ना कि तेरा जीना जीरन कर दूंगा, तो हज्जाज सुन, अगर तू मेरा जीना जीरन करने पर कादिर होगा तो मैं ला इलाहा इल्लल्लाह कभी ना पढ़ता। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह।